प्रातः क्लास चल रहा था 20/11/1967. The morning class of the 2011-1967 was being narrated. सोमवार का छठे पेज की पहली लाइन की बात क्लियर हो रही थी दो दिन से क्या. On Monday, the topic on the first line, that is sentence of the sixth page, was being cleared for 2 days. What? कि राधा और कृष्ण इनमें क्या खास फर्क बताया. What special difference was mentioned between Radha and Krishna? कृष्ण को कहते हैं श्याम सुंदर परंतु राधा को श्याम सुंदरी नहीं कहते. Krishna is called श्याम सुंदर but Radha isn't called श्याम सुंदरी. श्याम सुंदर means the one who becomes dark and then beautiful by making purushartha. तो फर्क हुआ ना. So there is a difference, isn't there? कृष्ण को झुलाते हैं झूले में. They swing Krishna in a cradle. राधा को तो नहीं झुलाते. They certainly don't swing Radha. तो देखो उनको नहीं कहेंगे श्याम सुंदरी. So look, she won't be called श्याम सुंदरी. और कह भी नहीं सकेंगे. They won't be able to call her that either. क्योंकि श्याम सुंदर कहना तो एक के ऊपर ही शोभता है. इट इज बिकॉज कॉलिंग समवन श्याम सुंदर ओनली बिफिट्स द वन. तो ये सभी बातें बैठ करके बच्चों को समझाते रहते हैं. सो ही सिट्स एंड एक्सप्लेन्स ऑल दीज टॉपिक्स टू द चिल्ड्रन. कि बच्चे ये सभी अच्छी तरह से समझ जाएं और किसको भी समझाने में समर्थ हो जाएं. So that the children understand them all properly and become capable to explain to anyone. तो जो समझते हैं लिखते हैं नोट करते हैं समझाते हैं. Those who understand, they write, note down and explain. ऐसे प्रैक्टिस करते रहते हैं. They keep practicing like this. तो इसमें समझाने की भी प्रैक्टिस चाहिए ना. So you need the practice to explain for this, don't you? तो जिससे की जास्ती प्रैक्टिस होती है समझने की समझाने की. Those who have a lot of practice to understand and to explain. और वो इंग्लिश में भी समझाते हैं हिंदी में भी समझाते हैं. And they explain in English as well as in Hindi. और जो जो कोई जो जो भाषा जानते हैं अच्छी तरह से उस भाषा में समझाते हैं. And whoever knows whichever language well, they explain in that language. अभी इंग्लिश में भी समझाते हैं. Now they explain in English as well. है ऐसे क्यों कहा कि अभी. Why was it said now? पहले क्यों नहीं. Why not earlier? है पहले की जो पुरानी पुरानी दीदी दादियाँ हैं वो इतनी पढ़ी लिखी नहीं होती थी. Earlier the old didis dadis weren't much educated. और बाद में अभी. And later on that is now. हाँ पढ़ी लिखी कन्याएं आने लगी तो वो अंग्रेजी भी जानती हैं. Educated maidens started coming and they know English too. तो वो इंग्लिश में समझाती. So they explain in English. अभी देखो वहाँ जाओ. Now look, go there. कहाँ. कनाडा में. Where? To Canada, that is Karnataka. तो कनाडी में भी समझाते हैं. So they explain in Canada as well. अभी जिस गांव में जाओ लैंग्वेज तो अलग अलग है ना. Now go to any village. The language is different, isn't it? गुजराती में भी तो समझाना पड़ता है. They have to explain in Gujarati too. उर्दू में इतना नहीं मुझते. Those who speak Urdu don't get so confused. क्यों. Why? क्योंकि उर्दू वाले हिंदी समझ जाते हैं. It is because those who speak Urdu understand Hindi. यहाँ मुसलमानों का राज्य सैकड़ों साल चला ना भारत में. The Muslims ruled here in India for hundreds of years, didn't they? तो उनकी भाषा भी आ गई यथा राजा तथा प्रजा. So they learned their language as well. As is the king, so are the subjects. वैसी भाषा भी चलती है. Similarly, the language is also in use. तो जो उर्दू वाले हैं वो हिंदी समझ जाते हैं. So those who speak Urdu understand Hindi. इंग्लिश भी समझ जाते हैं. They understand English as well. है बाकी जो ये मद्रासी हो गए. As for the rest, there are these Madrasis, meaning the residents of Madras, Chennai, a state in South India. क्योंकि वो वहाँ माइयाँ वाइयाँ नहीं जानती हैं बिल्कुल ही.
It is because the mothers there don't know Hindi at all. अरे nowadays. अभी तो कितने साल हो गए? How many years have passed? 50-60 साल हो गए, 70 साल हो गए. 50 to 60 years have passed. 70 years have passed. अभी तो वहाँ अंग्रेजी खूब चल रही है. English is in practice there a lot. पहले की बात बताई 67 की. The time of the past of 67 was mentioned. तो वहाँ मद्रासी लोग में माया नहीं जानती हैं बिल्कुल. So there, the mothers among the Madrasis don't know Hindi at all. उनको फिर ट्रांसलेटर चाहिए. Then they need a translator. तो जो ट्रांसलेट करते हैं उनका पता है कितना मान होता है. Do you know how much respect a translator commands? जो 8-10 लैंग्वेज जानते हैं अरे उनकी तो बहुत कीमत होती है. Those who know 8-10 languages, अरे they are valued a lot. फर्स्ट क्लास लैंग्वेज टीचर हो गए ना. दे आर फर्स्ट क्लास लैंग्वेज टीचर्स aren't they? देखो वो यहाँ भी होते हैं दिल्ली में. लुक दे आर ऑल्सो प्रेजेंट हियर इन दिल्ली. ये काउंसिलों में आकर के बैठते हैं. दे कम एंड सिट इन काउंसिल्स. तो जब काउंसिलर्स के भाषण होते हैं तो सभी भाषाओं में वो समझाते रहते हैं. सो व्हेन काउंसिलर्स गिव स्पीच दे मीनिंग द ट्रांसलेटर्स कीप एक्सप्लेनिंग इन ऑल सॉर्ट्स ऑफ लैंग्वेजेस. उनका ट्रांसलेट करते रहते हैं ना. दे कीप ट्रांसलेटिंग डोंट दे. वो भी प्रबंध तो रखा है ना बच्ची. दिस हैज ऑल्सो बीन अरेंज्ड हैजंट इट डॉटर. अब उसका पगार भी कितना होगा ट्रांसलेटर का. नाउ हाउ मच विल द सैलरी ऑफ द ट्रांसलेटर बी. क्योंकि ऐसे ट्रांसलेटर बहुत भाषाएं जानने वाले बहुत तो मिलेंगे नहीं. इट इज बिकॉज यू वोंट फाइंड मेनी ट्रांसलेटर्स हु नो मेनी लैंग्वेजेस. अरे बहुत अच्छा पगार उनको मिलता होगा. अरे दे माइट बी वेल पेड. ऐसे तो पगार एक दो से जास्ती होती ही है. एज फार एज द सैलरी इज कंसर्न्ड वन रिसीव्स मोर देन द अदर. क्योंकि इन सबसे जास्ती पगार तो इन साइंस घमंडियों को मिलता है. इट इज बिकॉज दीज इगोटिस्टिक साइंटिस्ट अर्न द मोस्ट. वॉट बहुत पगार मिलता है. दे गेट अ हाई सैलरी. क्योंकि खर्चा उनको मिलता है और जो ये बॉम्ब बनाते हैं. इट इज बिकॉज दोज हु मेक दीज बॉम्ब्स एटसेट्रा गेट मनी. समझा ना. यू डिड अंडरस्टैंड डिडंट यू. क्या वॉट यहाँ फिर शूटिंग होती है ब्राह्मणों की दुनिया में. द शूटिंग हैपेंस हियर इन द ब्राह्मण वर्ल्ड. बॉम्ब्स बनाने वालों की शूटिंग होती है ना. द शूटिंग ऑफ दोज हु मेक बॉम्ब्स हैपेंस डजंट इट. जैसे उन बॉम्ब्स में ऐसा भरते हैं. जस्ट लाइक दे फिल सच थिंग्स इन दोज बॉम्ब्स. जब वो फूटते हैं तो उनकी बदबू सूंघने मात्र से तुरंत खलास हो जाते. दैट व्हेन दे एक्सप्लोड पीपल डाई इमीडिएटली जस्ट बाय स्मेलिंग देयर ओडर. ऐसे ये बड़े बड़े बॉम्ब्स बनाते हैं. सिमिलरली दे मेक वेरी बिग बॉम्ब्स लाइक देम. क्या वॉट और उन बॉम्ब्स में ऐसी ग्लानी भरते हैं. एंड दे फील सच डेफिमेशन इन देम. कि सूंघा और ये खेलना. दैट इफ यू स्मेल देम द गेम इज ओवर. चाहे कितना भी ज्ञान सुना हो. नो मैटर हाउ मच दे लिसेंड टू द नॉलेज. ज्ञान की खुशबू होती है ना. देर इज द फ्रेग्रेंस ऑफ नॉलेज इज़न्ट देर. वो सब बेकार. ऑल दैट गोज इन वेन. ज्ञानी का बॉम्ब फटता है पता है. बड़े के बड़ा बॉम्ब कौन सा है. व्हेन द बॉम्ब ऑफ डेफिमेशन एक्सप्लोड्स डू यू नो व्हाट द बिगेस्ट बॉम्ब इज. स्टूडेंट रिप्लाइज. परमात्मा प्रत्यक्षता बॉम्ब. यस द बॉम्ब ऑफ द रेवलेशन ऑफ द सुप्रीम सोल. परमपिता प्रत्यक्षता बॉम्ब नहीं. इट इज इंट द बॉम्ब ऑफ द रेवलेशन ऑफ द सुप्रीम फादर. पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल मुकर्रर रथ है जिसे गीता में बताया परमात्मा इति उदाहरण है. द परमानेंट चैरियट हु हैज बीन मेंशनड इन द गीता परमात्मा इति उदाहरण. सी परमात्मा कहा जाता है. मीनिंग ही इज कॉल्ड द सुप्रीम सोल. क्योंकि परमपिता तो एक ही आत्मा है जो अक्षर है और सदा अक्षर है. इट इज बिकॉज देर इज जस्ट द वन सोल हु इज द सुप्रीम फादर हु इज अक्षर हु इज ऑलवेज अक्षर.
meaning the one who doesn't fall. Kabhi chharit hota hi nahi. He never loses vigor. Chhin hota hi nahi. He doesn't become weak at all. To wo to ek hi hai. That is just the one. लेकिन वो जिसे मुकर्रर रथ में प्रवेश करता है उसको भी आप समान तो बनाता है ना. The permanent chariot he enters, he makes him equal to himself, doesn't he? तो वो जो कहा जाता है परमात्मा माने जो भोगी आत्माएं हैं उनकी बीच में परम पाटधारी. So the one who is called the supreme soul, it means the supreme actor among all the pleasure seeking souls. क्या? What? भोग भोगने में भी परम पाटधारी. He is the supreme actor in seeking pleasures too. कैसा कैसा भोग? What kinds of pleasure? एक तो होता है श्रेष्ठ इंद्रियों का भोग. One is the pleasure of the elevated इंद्रिया. और उससे भी ऊंचा इंद्रियातीत भोग. And the pleasure even higher than that is the pleasure beyond the इंद्रिया. कौन सा? Which one? इंद्रियों से परे का भोग होता है ना? नहीं. There is pleasure beyond the इंद्रिया, isn't there? Student replies, No. क्या? What? अरे सूर्य कलातीत है ना? अरे the sun is beyond celestial degrees, isn't he? तो कलातीत सुख देगा ना? So he will give joy that is beyond celestial degrees, won't he? चंद्रमा तो 16 कलाओं में बंधा हुआ होता है. The moon is indeed bound in 16 celestial degrees. तो जो ज्ञान चंद्र का पार्ट है कृष्ण चंद्र कहते हैं तो वो तो लिमिटेड सुख देता है ना. So the part of the moon of knowledge who is called Krishna Chandra will certainly give limited happiness, won't he? 16 कला में बंधा हुआ सुख देता. He will give happiness that is bound in 16 celestial degrees. और सूर्य तो? And what about the sun? सूर्य तो अकूट ज्ञान की रोशनी का भंडार है. The sun is in fact the storehouse of inexhaustible light of knowledge. तो अकूट सुख देगा ना? So he will give inexhaustible happiness, won't he? तो वो जड़ सूर्य की बात नहीं है, ये चैतन्य ज्ञान सूर्य परम पिता heavenly godfather शिव की बात है जो सदा शिव है. So it isn't about the inert sun. It is about the living son of knowledge, the supreme father, heavenly god the father, Shiv, who is sada Shiv, meaning forever beneficial. तो वो इस सृष्टि पर आते हैं. So when he comes in this world, तो वो परमात्मा के रूप में जो पार्ट बजाने वाली आत्मा हीरो पार्ट धारी है. The soul that plays the part in the form of the supreme soul, who is the hero actor. किस बात में पहले हीरो बनाता है? In which aspect does he make him the hero first? ऊंचते ऊंचे सुख भोगने में. In experiencing the highest of the high happiness. कौन सा ऊंचते ऊंचे सुख? Which highest of the high happiness? एक होता है भ्रष्ट इंद्रियों का सुख. One is the pleasure of corrupt इंद्रिया. कर्मेंद्रिया कहते हैं. They are called कर्मेंद्रिया. हाँ, उससे ऊंचा होता है ज्ञान इंद्रियों का सुख. The happiness of the ज्ञान इंद्रिया is higher than that. उसमें भी तो नंबर बार है ना? Even among them, meaning the ज्ञानेंद्रिया, they are at different levels, aren't they? है? ज्ञानेंद्रियों में भी सबसे ऊंचा आँखों का दृष्टि का सुख. The happiness of the eyes, of the vision, is the highest among the ज्ञानेंद्रिया as well. और उससे भी ऊंचा इंद्रियातीत. And the happiness beyond the इंद्रिया is even higher than that. ज्ञानेंद्रियों से भी ऊंचा है. The happiness higher than even the ज्ञानेंद्रिया is. हाँ. Student replies, yes. जिसे कहें? Which should be called? हाँ. क्या कहें? What should it be called? अति इंद्रिय सुख. The super sensuous joy. इंद्रियों से अतिरेक में जाने वाला. The happiness that takes you beyond the इंद्रिया. जैसे इंद्रियों का सुख भूल जाता है. It is as if you forget the happiness of the इंद्रिया. वो अतीन्द्रिय सुख जिनको मिलता है. Those who experience the super sensuous joy. तो इंद्रियों का सुख भूल इतनी उच्च कोटि का सुख है. They forget the happiness of the इंद्रिया. It is the happiness of such high category. तो वो जो हीरो पार्टधारी होगा वो तो फिर ऊंचे से ऊंचा सुख भोगेगा ना. So the one who is the hero actor will experience the highest of the high joy,
वोंट ही है? हाँ, तो उसकी तो फिर बहुत महिमा होगी संसार में। स्टूडेंट रिप्लाइज, यस, सो ही विल बी ग्लोरिफाइड अ लॉट इन द वर्ल्ड। फिर ये कोई नहीं जानता कि जो ऊंच से ऊंच बनता है, देन नो वन नोज दैट द वन हु बिकम्स द हाईएस्ट ऑफ द हाई, वो फिर चार अवस्थाओं से पसार होने के बाद इस सृष्टि रूपी रंगमंच पर, क्योंकि सारी सृष्टि का बीज है ना। आफ्टर पासिंग थ्रू द फोर स्टेजेस ऑन दिस स्टेज लाइक वर्ल्ड, इट इज बिकॉज ही इज द सीड ऑफ द होल वर्ल्ड, इजंट ही? बाप है, ही इज द फादर। तो ऊंचते ऊंच कर्म में भी बाप है, ऊंचते ऊंच सुख भोगने में भी बाप है, शांति भोगने में भी बाप है। ही इज द फादर इन परफॉर्मिंग द हाईएस्ट ऑफ द हाई एक्शंस एंड इन एक्सपीरियंसिंग द हाईएस्ट ऑफ द हाई जॉय एज वेल एज पीस। और नीच दुख और अशांति भोगने वालों का भी बाप है या नहीं है? एंड इज ही द फादर ऑफ दोज हु एक्सपीरियंस द लोलिएस्ट सोरो एंड रेस्टलेसनेस और नॉट? है, ही इज। तो जब नीचते नीच सुख भोगता है, भ्रष्ट इंद्रियों का और सबसे जास्ती सुख भोग, सो वेन ही एक्सपीरियंसेस द लोलिएस्ट प्लेजर ऑफ द करप्ट इंद्रिया, ही एक्सपीरियंसेस इट द मोस्ट। दुनिया में क्रिश्चियंस वगैरह होंगे यादव, उनमें तो फ्री है। द क्रिश्चियंस द यादव इन द वर्ल्ड हैव दिस फ्रीडम अमंग देम। उनके सरकार से कानून बना हुआ है, देयर गवर्नमेंट हैज मेड अ लॉ। तुम कितनी भी शादियाँ करो, कितने भी डाइवोर्स दो, मैरी एंड डिवोर्स एज मेनी टाइम्स एज यू वॉन्ट। कितनों के साथ भी इंद्रियों का सुख भोग छूट है कि नहीं? एक्सपीरियंस द प्लेजर ऑफ द इंद्रिया विद एज मेनी पीपल एज यू विश, डू दे हैव दिस फ्रीडम और नॉट? हाँ, छूट है। स्टूडेंट रिप्लाइज, यस दे डू। और सरकारी तौर पर नियम के मुआफिक शादी करो तो करो, नहीं करो तो गुप्त रूप में चाहे जितने के साथ सुख भोग, एंड मैरी अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट लीगली इफ यू वॉन्ट टू, अदरवाइज यू मे एक्सपीरियंस प्लेजर विद एज मेनी एज यू विश सीक्रेटली। तो व्यभिचारी हुआ सुख या अव्यभिचारी हुआ? सो इज इट अडल्ट्रस प्लेजर और अनअडल्ट्रस प्लेजर? व्यभिचारी सुख, इट इज अडल्ट्रस प्लेजर। तो ये भारत में तो इसे बहुत बुरा मानते हैं। दिस इज कंसिडर्ड टू बी वेरी बैड इन इंडिया। क्यों? वाई? क्योंकि भारतवासी जो आत्माएं मनुष्य आत्मा है, उनमें जास्ती संख्या तो देवात्मा होगी है ना। इट इज बिकॉज देर इज अ मेजोरिटी ऑफ द डीटी सोल्स अमंग द भारतवासी सोल्स, द ह्यूमन सोल्स इज इन देयर। तो देवात्माओं ने तो ऊंचते ऊंच सुख भोगा है। सो द डीटी सोल्स हैव एक्सपीरियंस्ड द हाईएस्ट ऑफ द हाई हैप्पीनेस। ज्ञान इंद्रियों का सुख भोगा, 16 कला संपूर्ण सुख भोगा, इंद्रियातीत सुख भोगा। दे एक्सपीरियंस्ड द हैप्पीनेस ऑफ द ज्ञान इंद्रिया, द हैप्पीनेस कम्प्लीट विद 16 सेलेस्टियल डिग्रीज एंड द हैप्पीनेस बियॉन्ड द इंद्रिया। तो उनको ये बात बहुत खराब लगती है कि अच्छी लगती है? सो डू दे डिसलाइक दिस कॉन्सेप्ट ऑफ अडल्ट्री अ लॉट और डू दे लाइक इट? बहुत ग्लानी की बात आती है। इट इज अ मैटर ऑफ ग्रेट डेफिमेशन फॉर देम। और वो ग्लानी है, वो सुन करके एकदम फा हो जाते, एंड दे बिकम वेरी अपसेट लिसनिंग टू दैट डेफिमेशन। कौन? हु? भारतवासी या विदेशी? द भारतवासीज और द फॉरेनर्स? भारतवासी फां हो जाते, द भारतवासीज बिकम अपसेट। तो ये जो बॉम्ब्स बनाते हैं ग्लानिंग के, सो द बॉम्ब्स ऑफ डेफिमेशन दैट आर मेड है, व्यभिचार की ग्लानिंग सबसे बड़ी ग्लानिंग हुई ना भारतीयों के हिसाब से। The defamation of adultery is the biggest defamation according to the Indians, isn't it? समझा ना? You did understand, didn't you? तो ये bombs हैं। So these are the bombs. वेद के ब्राह्मणों की दुनिया में ग्लानी के bombs। किसकी ग्लानी? The bombs of defamation in the unlimited Brahmin world. Whose defamation? ऊंचते ऊंच पाटधारी जो विश्व पिता है, सारी दुनिया का जो बीज है बाप है, उसकी भी ग्लानी। इट इज द डेफिमेशन ऑफ इवन द हाईएस्ट ऑफ द हाई एक्टर हु इज विश्व पिता मीनिंग वर्ल्ड फादर, हु इज द सीड द फादर ऑफ द होल वर्ल्ड। तो जो उनकी भावना बैठी हुई है भगवान के ऊपर, वो भावना टूट जाएगी
या रह जाएगी. सो द वंस हु हैव फीलिंग्स फॉर गॉड विल दे लूज दैट फीलिंग और विल इट बी इंटैक्ट. भावना टूटती है. दे लूज दैट फीलिंग और धड़ाधड़ टूटती है. एंड दे लूज इट रैपिडली. ग्लानी सूंघी और बस अनिश्चय बुद्धि बने. They smell the defamation and they immediately become the ones with a doubting intellect. तो अभी बॉम्ब से जिसको नाम कहते हैं बॉम्ब. So now the things that are called bombs, bomb. है वो तो किस बात के लिए. For what are they made? वो हद के बॉम्ब हद की मौत करते हैं. Those physical bombs cause physical death. और ये बेहद का बॉम्ब बेहद की मौत करता है. And this unlimited bomb causes unlimited death. बेहद की मौत क्या होती है. What is the unlimited death? है बेहद की मौत होती है अनिश्चय बुद्धि विनश्यते. The unlimited death means to have a doubting intellect and to be destroyed. जो धारणा बाप सिखाते हैं धर्म की. The dharana of the religion that the father teaches. सबसे पहली धारणा क्या सिखाते हैं. Which dharana does he teach first of all? फाउंडेशन में ही क्या धारणा सिखाते हैं. विच धारणा डज ही टीच इन द वेरी फाउंडेशन. तुम आत्मा हो ज्योतिबिंदु भ्रकुटी की मध्य में रहने वाली. स्टूडेंट रिप्लाइज यस यू आर अ पॉइंट ऑफ लाइट सोल दैट रिसाइड्स इन द मिडल ऑफ आईब्रोज. तुम देह नहीं हो. यू आर इन द बॉडी. तो बस. देन दैट्स ऑल. ये जो अव्वल नंबर ईश्वर की सिखाई हुई धर्म की धारणा है उस पर भारी आघात होता है. देयर इज अ हैवी ब्लो ऑन द नंबर वन धारणा ऑफ रिलीजन दैट गॉड टॉट. क्योंकि देव आत्मा है तो इसी धारणा के आधार पर सतयुग त्रेता में जिंदा रहती है. इट इज बिकॉज द डीटी सोल्स आर अलाइव ऑन द बेसिस ऑफ दिस वेरी धारणा इन द गोल्डन एंड सिल्वर एजेस. कि मरती है. और डू दे डाई. है ओ तो मरती थोड़ी है. स्वेच्छा से शरीर रूपी वस्त्र उतारती है. They certainly don't die. They leave their cloth-like body willingly. उन्हें कोई मरना महसूस होता है. Do they experience dying? आज की दुनिया में तो मरने से कितना डरते. सबसे बड़ा भय पैदा होता है मृत्यु का दुख. In today's world, people fear death a lot. The biggest fear is the sorrow of death. है तो और भी दुख है. There are other sorrow too. जन्म का दुख होता है. There is the sorrow of birth. बुढ़ापे का दुख होता है. और भी प्रकार के दुख है. देर इज द सोरो ऑफ ओल्ड एज. देर आर अदर काइंड ऑफ सोरो टू. लेकिन ये जो बेहद की मौत है ब्राह्मणों की दुनिया में. बट दिस अनलिमिटेड डेथ इन द ब्राह्मण वर्ल्ड. वो ग्लानी सुन करके धड़ाधड़ मौत होती. देर इज अ क्विक सक्सेशन ऑफ डेथ्स आफ्टर लिसनिंग टू द डेफेमेशन. क्या वॉट क्यों वाई. क्योंकि ये तो नई बात है ना. It is because this is something new, isn't it? क्या What? कि वो शिव कौन है. Who that Shiv is? शिव को तो कहते हैं ever pure है. In fact, it is said that Shiv is ever pure. Ever pure माने? What does ever pure mean? परम पवित्र है. It means that he is the purest. जब परम पवित्र है तो अपवित्र काम करेगा. When he is the purest, Will he perform impure tasks? ये विविचार में जाना. To indulge in adultery. भ्रष्ट इंद्रियों से विविचार करना. ये तो बहुत ही अपवित्र काम हो गया. To indulge in adultery through the corrupt इंद्रिया is certainly a very impure task. देवताएं तो एक के साथ सुख भोगते हैं कि अनेकों के साथ सुख भोगते. Do deities, the deity souls, experience happiness with one? और मैनी एक के साथ सुख भोगते हैं. वो तो कितने पवित्र होते हैं. दे एक्सपीरियंस हैप्पीनेस विद वन पर्सन. दे आर सो प्योर. और उन देवताओं को बनाने वाला कितना पवित्र होना चाहिए. एंड हाउ प्योर शुड द वन हु मेक्स दोज डीटीज बी. नहीं बहुत पवित्र. स्टूडेंट रिप्लाइज नो यस वेरी प्योर. तो जब ये बात बुद्धि में बैठती है. सो व्हेन दिस कॉन्सेप्ट सिट्स इन द इंटेलेक्ट. कि जो हमने समझा था कि ये तो पवित्र देवताओं को भी बनाने वाला पवित्रतम है एवर प्योर शिव बाबा है. दैट द वन हुम वी कंसिडर टू बी द प्योरेस्ट द क्रिएटर ऑफ इवन द प्योर डीटीज इज द एवर प्योर शिव बाबा.
साकारी सो निराकारी है, निराकारी सो साकारी है। He is corporeal so incorporeal and incorporeal so corporeal। तो वो ग्लानी का बांब जब फूटता है और उसके ढेर के ढेर गवाह निकल पड़ते हैं। So when that bomb of defamation explodes, numerous witnesses come up। Yeah। What? थोड़े गवाह निकलते हैं कि ढेर के ढेर निकलते हैं? Do few witnesses come up or do numerous come up? ऐसे नहीं कि थोड़े निकलते। It isn't that few witnesses come up। हाँ, जैसे तुम बच्चों ने देखा, सुना, फरुखाबाद में ग्लानी हुई। Just like you children saw, heard, there was defamation in Farukhabad। है ना? There was, wasn't there? तो कितनों ने प्रूफ दिया, कितनों ने ये गवाही दे दी कि हाँ ये ऐसा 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 है? ऐसा ऐसा व्यभिचार ही कर हमारे साथ भी किया, हमारे साथ भी किया, हमारे साथ भी किया। Then how many gave proofs and testified saying yes he committed such and such adulterous acts with me? Others said he did it with me too, he did it with me too। तो ढेर सारी टूट पड़े ना। So many broke from knowledge, didn't they? ये सुन के टूट पड़े ना। हाँ। They broke after hearing this, didn't they? Student replies, yes। यहाँ तक के जो अपने को तन मन धन से सरेंडर हुए थे वो भी याद है अपने अपने घर भाग गए। Even half of those who were surrendered with the body, mind and wealth ran away to their homes। भागे कि नहीं? हाँ। Did they run or not? Student replies, yes। तो ये बेहद की ग्लानी का बॉम्ब फूटता है उस समय, तो सन 98 की बात है, वो तो अर्ध विनाश हुआ। So this unlimited bomb of defamation explodes, that was about the year 98, there was half destruction at that time। अभी तो? Now? अभी तो कौन सी शूटिंग होनी है? Now which shooting has to happen? रिहर्सल होनी है कि नहीं? Does the rehearsal have to take place or not? जैसे यज्ञ के आदि में रिहर्सल हुई थी। Just like there was the rehearsal in the beginning of the yagya। हुई थी कि नहीं 10 साल की? Was there the rehearsal or not of 10 years? पहले पहले ओम मंडली में हुई ना। It first happened in ओम मंडली, didn't it? तो ओम मंडली में 10 साल में से 5-6 साल पूरे हुए। So when 5 to 6 years passed from the 10 years in ओम मंडली, और वो ग्लानी का बॉम्ब फूटा सिंध हैदराबाद में, एंड द बॉम्ब ऑफ डेफेमेशन एक्सप्लोडेड इन सिंध हैदराबाद, और सारे ही क्या हुआ, सारे ही टूट गए। एंड एवरीवन, व्हाट हैपेंड? एवरीवन ब्रोक फ्रॉम नॉलेज। टूट गए कि नहीं? डिड दे ब्रेक और नॉट? ओम मंडली में क्या हुआ? व्हाट हैपेंड इन ओम मंडली? टूट गई है माला मोती बिखर गए, दो दिन रहकर साथ न जाने किधर गए। टूट गई है माला मोती बिखर गए, दो दिन रहकर साथ न जाने किधर गए। मीनिंग द रोजरी इज ब्रोकन एंड द पर्ल्स हैव स्कैटर्ड, आफ्टर बीइंग टुगेदर फॉर 2 डेज नो वन नोज वेयर दे वेंट। तो जो आदमी हुआ, सो वट एवर हैपेंड इन द बिगिनिंग, सो फिर 100 साल जो पुरुषोत्तम संगम युग का बताया है, ऊंचते ऊंचे धर्म पिता जो सद धर्म की स्थापना करता है। द 100 ईयर्स ऑफ द पुरुषोत्तम कॉन्फ्लुएंस एज फॉर द हाइएस्ट ऑफ द हाई रिलीजियस फादर हु एस्टैब्लिशेस द ट्रू रिलीजन दैट हैज बीन मेंशनड। 100 साल ही तो बताए ना उसके भी। इट वॉज सेड देर आर 100 ईयर्स फॉर हिम एज वेल, वॉजंट इट? जैसे और धर्म पिताओं के 100 साल। जस्ट लाइक द अदर रिलीजियस फादर्स हैड 100 ईयर्स। तो उन 100 सालों में आदि के 10 साल में जो हुआ, सो वट एवर हैपेंड इन द 10 ईयर्स इन द बिगनिंग, वो अंत में भी होगा या नहीं होगा? विल इट हैपन इन द एंड एज वेल और नॉट? नहीं होगा। हाँ होगा, आदि सो। स्टूडेंट रिप्लाइज, वॉन्ट इट हैपन? स्टूडेंट रिप्लाइज, यस इट विल, वट एवर हैपन्स इन द बिगनिंग। अरे बोलते क्यों नहीं? टू द स्टूडेंट, अरे वाई डोंट यू स्पीक? आदि सो अंत। एज इज द बिगनिंग सो इज द एंड। तो वो अंत जो है, सो द एंड, वो वेद में ब्राह्मणों की दुनिया में 2 प्रकार की आत्माएं। देर आर 2 टाइप्स ऑफ सोल्स इन द अनलिमिटेड ब्राह्मण वर्ल्ड।
एक है सूर्य से जन्म लेने वाली सूर्यवंशी, वन ऑफ दोज हु आर बॉर्न फ्रॉम द सन द सूर्यवंशीज, और दूसरी है ज्ञान चंद्रमा जो कृष्ण वाली आत्मा है, दादा लेखराज ब्रह्मा का पार्ट बजाती है, उससे जन्म लेने वाली सारी दुनिया, एंड द अदर इज ऑफ द होल वर्ल्ड दैट इज बॉर्न फ्रॉम द मून ऑफ नॉलेज द सोल ऑफ कृष्ण हु प्लेज द पार्ट ऑफ दादा लेखराज ब्रह्मा। नीचीकुरी के ब्राह्मण है ना? दे आर द ब्राह्मण्स ऑफ द लोअर कैटेगरीज aren't they? तो चंद्रमा में कम रोशनी है, कम ज्ञान है, सो देर इज लेस लाइट लेस नॉलेज इन द मून, तो ज्ञान कम उठाने वाली आत्मा है। दे आर द सोल्स दैट ग्रास्प लेस नॉलेज, धुंधले प्रकाश में जन्म लेने वाली आत्मा, सोल्स दैट आर बॉर्न इन हेजी लाइट, उनमें तो ज्ञान कम है, तो फिर सर्टनली वेन देर इज लेस नॉलेज इन देम देन ज्ञान के आधार पर ही तो सुखी जीवन बनता है ना। यू हैव अ हैप्पी लाइफ बेस्ड ऑन नॉलेज इटसेल्फ डोंट यू? स्टूडेंट रिप्लाइज यस। तो ये आत्माएं सूर्यवंशी हैं, सूर्य के सन्मुख बैठ करके सुनती हैं, बाप के रूप में, टीचर के रूप में, सुप्रीम टीचर के रूप में, सदगुरु के रूप में, तो वो आत्माएं जो हैं, वो ऊंची हुई ना। द सोल्स हु आर सूर्यवंशी हु लिसन सिटिंग फेस टू द सन इन द फॉर्म ऑफ द फादर द टीचर द सुप्रीम टीचर एंड द सदगुरु आर एलिवेटेड aren't they? हाँ, वो बाप समान बीज रूप आत्माएं हैं। स्टूडेंट रिप्लाइज यस, दे आर द सीड फॉर्म सोल्स इक्वल टू द फादर। तो बीज रूप आत्माओं की पहले शूटिंग होगी, रिहर्सल होगी ब्राह्मणों की दुनिया में अंत में। सो विल द शूटिंग रिहर्सल ऑफ द सीड फॉर्म सोल्स हैपन फर्स्ट इन द ब्राह्मण वर्ल्ड इन द एंड, या आधार मूर्त जड़ों की पहले रिहर्सल होगी, और विल द रिहर्सल ऑफ द सपोर्टिंग सोल्स द रूट सोल्स टेक प्लेस फर्स्ट? किसकी होगी? बीज रूप आत्माओं की हो। हूज रिहर्सल विल हैपन फर्स्ट? इट इज ऑफ द सीड फॉर्म सोल्स। तो ये 10 साल और 20 साल की बात आई। सो द टॉपिक ऑफ द 10 years and 20 years हैज कम अप, कि विनाश के कितने साल हैं? हाउ मेनी ईयर्स आर लेफ्ट फॉर डिस्ट्रक्शन? तो अव्यक्त बाप दादा ने बताई दिया। सो अव्यक्त बाप दादा हैज सेड, अरे तुम बीज रूप आत्माओं के लिए जो ज्ञान सूरी के डायरेक्ट बच्चे हो उनके लिए तो 20 साल तो है ही नहीं। अरे सर्टनली देर आर इन 20 years फॉर यू द सीड फॉर्म सोल्स हु आर द डायरेक्ट चिल्ड्रन ऑफ द सन ऑफ नॉलेज एट ऑल। कितने हैं ज्यादा से ज्यादा? हाउ मेनी ईयर्स आर लेफ्ट एट द मोस्ट? 10 years। ये 10 साल के अंदर विद इन दीज 10 years स्थापना भी, द एस्टेब्लिशमेंट एज वेल। है कौन सी स्थापना? एस्टेब्लिशमेंट ऑफ वॉट? अरे रुद्रमाला पहले प्रत्यक्ष होती है ना? अरे द रोजरी ऑफ रुद्र इज रिवील्ड फर्स्ट इजंट इट? तो अभी तक माला बनी क्या? हैज द रोजरी बीन प्रिपेयर्ड येट? बनी। हैज इट? अभी तक तो नहीं बनी। कितने साल हो गए? इट इजंट रेडी येट। हाउ मेनी ईयर्स हैव पास्ड? 80 साल बीत गए। 80 years हैव पास्ड। यज्ञ के आदि में ओम मंडली में माला बनाते थे और बार बार टूट जाती थी। द रोजरी वॉज प्रिपेयर्ड इन द बिगिनिंग ऑफ यज्ञ इन ओम मंडली एंड इट यूज टू ब्रेक अगेन एंड अगेन। बीच में भी ब्रह्मा बाबा ने माला बनाना शुरू किया। ब्रह्मा बाबा बिगैन टू प्रिपेयर द रोजरी इन द मिडल एज वेल। और संदेश ने आगे बताया, ब्रह्मा बाबा माला बनाते थे और बाप बैठ के मुस्कराते थे। अ संदेशी केम एंड सेड दैट ब्रह्मा बाबा वॉज मेकिंग द रोजरी एंड द फादर सैट एंड स्माइल्ड। संदेशी ट्रांस मैसेंजर ऐसे बोला। दिस वॉज सेड। क्यों मुस्कराते थे? वाई वॉज ही स्माइलिंग? मुस्कराते इसलिए थे, ही स्माइल्ड बिकॉज कि ये जो ज्ञान चंद्रमा का पार्ट बजाने वाला जो ब्रह्मा है ना, चार मुखों का संगठन बनाने वाला है। द वन हु प्लेज द पार्ट ऑफ द मून ऑफ नॉलेज ब्रह्मा, द वन हु फॉर्म्स द गैदरिंग ऑफ फोर हेड्स, चतुर्मुखी ब्रह्मा है ना? ही इज द फोर हेडेड ब्रह्मा इजंट ही? तो इसमें ज्ञान तो चंद्रमा जैसा थोड़ा है, लिमिटेड 16 कला संपूर्ण। सो ही हैज लेस लिमिटेड नॉलेज लाइक द मून कम्प्लीट विद 16 celestial degrees। जब ज्ञान ही थोड़ा है तो ये कैसे बनाएगा संगठन? When he has less knowledge,
How will he form the gathering? संगठन बनेगा? Will the gathering be formed? संगठन बनेगा भी तो भी क्या होगा? What will happen even if the gathering is formed? तो भी बिगड़ जाएगा. It will break. तो बताया कि बाप मुस्कराने लगे. So it was said that the father started smiling. अब अंत में क्या करेंगे? Now what will he do in the end? जैसे आदि में ओम मंडली में बाप जब पढ़ाई पढ़ा रहे थे है? Just like in the beginning, in the Om Mandali, when the father was teaching, तो उस समय जो गीता ज्ञान सुनाते थे, the knowledge of the Gita that he used to narrate at that time, तो वो ही संस्कृत की गीता के अर्थ बैठ करके बताते थे. He used to narrate the meanings of that very Sanskrit Gita. तो अब अंत में फिर गीता प्रत्यक्ष होगी कि नहीं? Will the Gita be revealed again in the end or not? अरे भारतवासियों का मुख्य धर्म ग्रंथ कौन सा है? अरे Which is the main religious scripture of the Bharatvasis? है गीता. The Gita. लेकिन वो बेचारे भूल गए हैं. But those poor ones forgot. आज की प्रजातंत्र गवर्नमेंट में, In today's democratic government, ये भी भूल गए कि हमारा मुख्य धर्म ग्रंथ कौन है. They even forgot what our main religious scripture is. अगर जानते होते कि religion is might. Had they known that religion is might. धर्म में ही ताकत होती है. There is power in the religion itself. तो फिर वो एक धर्म ग्रंथ को अपनाते. Then they would have adopted one religious scripture. और प्रैक्टिकल में जानते भी हैं, देखते भी हैं. They know and see in practice as well. कि मुसलमान देखो कुरान को ही मानते हैं, कोई दूसरी धर्म को पुस्तक को मान नहीं देते. That the Muslims believe in only the Quran. They don't revere any other religious book. वो ही पुस्तक पकड़ते हैं. They hold that very book. पकड़ पकड़ते हैं ना? They hold it, don't they? हाँ, जब वो शपथ लेते हैं तो वो भी कुरान हाथ में देते हैं. Even when they take an oath, they take the Quran in their hand. और क्रिश्चियंस में भी बाइबिल ही ज्यादा पढ़ेंगे, बाइबिल को ही महत्व देंगे, कोई दूसरे धर्म ग्रंथ को महत्व उतना नहीं देंगे. And the Christians too will read only the Bible a lot. It is to the Bible that they will give the most importance. They won't give importance to any other religious scripture to that extent. तो उनमें ताकत है या नहीं है? So is there power in them or not? एक धर्म ग्रंथ को मानने वालों में, एक धर्म पिता को मानने वालों में और एक धर्म को फॉलो करने वालों में आज दुनिया में ज्यादा ताकत है? Do those who believe in one religious scripture, one religious father and those who follow one religion have more power in today's world? या जो अनेक धर्म पिताए माने बैठे कृष्ण भी भगवान. और दोज हु बिलीव इन मेनी रिलीजियस फादर्स हु थिंक कृष्ण इज गॉड. क्या गीता का भगवान? वॉट ही इज गॉड ऑफ द गीता. और राम भी भगवान. एंड राम इज ऑल्सो गॉड. हाँ वो सूर्यवंशी है. ही इज अ सूर्यवंशी. और वो विवस्वत रूप में सूर्य नाम है उसका. एंड ही इज द फॉर्म ऑफ विवस्वत. The brilliant one, a name of the sun. His name is the sun. उसने क्यों आकर के भगवान ने ज्ञान दान दिया? Student comments. Yes, God came and gave the donation of knowledge to him. जिसके आधार पर सब धर्म की स्थापना हुई. Based on which the establishment of the true religion happened. तो कोई किसी को ढेर सारे उन्होंने बनाए हुए हैं धर्म पिता हैं सब धर्म की स्थापना करने वाले. So someone has made someone their father and someone has made someone else their father. They have made numerous religious fathers who established the true religion. Satya ek hoga ki anek honge? Are, will there be one truth or many? Ek satya hota hai. There is one truth. Student comments. Yes. Aur shastra mein likha hua bhi hai. It is also written in the scriptures. कि एक शंकर ही है सृष्टि रूपी रंगमंच पर जिसका कभी आत्मा का और शरीर का विनाश नहीं होता. That on the stage like world, it is only Shankar whose soul and body is never destroyed. विनाश नहीं होता इसका मतलब ये नहीं कि स्थूल शरीर छोड़ते नहीं. It isn't destroyed doesn't mean that he doesn't leave his physical body. अरे स्थूल शरीर तो छोड़ते हैं. अरे he does leave his physical body. लेकिन सूक्ष्म शरीर वो आत्मा छोड़ती है नहीं.
But does that soul leave the subtle body? No. Sukshma sharir mein to manobuddhi bhi shamil hai na. The mind and intellect are also included in the subtle body, aren't they? Jo tattva hote hain na deh ka nirman karne wale. There are elements that form the body, aren't there? Un 23-24 tattvon mein manobuddhi bhi shamil hai. The mind and intellect are also included in those 23-24 elements. ऐसे नहीं पृथ्वी जलवायु अग्नि आकाश वगैरह भी हैं वगैरह ही हैं नहीं. It isn't that they consist only earth, water, air, fire and sky. No. तो बताया कि वो जो मन बुद्धि वाली आत्मा है. So it was said that the soul in the form of the mind and intellect. और बीज रूप आत्मा है सृष्टि रूपी रंगमंच की. वो शरीर से भी सृष्टि पर कायम रहती है सदा कायम. द सीड फॉर्म सोल ऑफ दिस स्टेज लाइक वर्ल्ड इज फॉर एवर प्रेजेंट इन दिस वर्ल्ड विद द बॉडी टू. और आत्मा से भी. एंड विद द सोल. मन बुद्धि रूपी आत्मा से भी सृष्टि पर सदा कायम रहती है कि नहीं. इज ही फॉर एवर प्रेजेंट इन दिस वर्ल्ड थ्रू द माइंड एंड इंटेलेक्ट लाइक सोल एज वेल और नॉट. सदा कायम. He is present forever. क्योंकि सत्य एक ही है ना वो. It is because he alone is truth, isn't he? तो वो एक ही कायम रहता है और बाकी सब अपना शरीर. So he alone exists. And what about the body of the rest of them? बाकी सब अपना शरीर छोड़ते हैं. All the rest of them leave their body. अब ये है कोई कम समय के लिए कोई ज्यादा समय के लिए. This is certain that some leave it for a short time and some for a long time. तो बताया. So it was said कि वो जो एक है सत्य उस सत्य धर्म पिता को भूल गए असली रूप को. The one who is truth, you forgot that true religious father and his real form as well. उसके सुनाए हुए ज्ञान के गीत गीता ज्ञान को भी भूल गए. You forgot even the song of knowledge, the knowledge of the Gita narrated by him. पहले भारत की गवर्नमेंट में कोर्ट में गीता फिर भी हाथ में लेकर के शपथ दिलवाते थे. Earlier, they still used to make a person take an oath by making them hold the Gita in their hand in the courts of the Indian government. आजकल तो गीता की शपथ दिलवाना भी बंद. Nowadays, they have even stopped making someone take the oath of the Gita. क्यों? Why? क्योंकि वो गवर्नमेंट ही ऐसी है. कौन सी? It is because that government itself is like that. How? धर्म निरपेक्ष राज्य. सेक्युलर किंगडम. हमें किसी धर्म की अपेक्षा नहीं है. काय की अपेक्षा है? हमें वोट देते रहो तुम किसी धर्म के मानने वाला हो. वी डोंट हैव एनी एक्सपेक्टेशन फॉर एनी रिलीजन. व्हाट डू यू एक्सपेक्ट? कीप गिविंग अस वोट्स. यू मे बी अ फॉलोअर ऑफ एनी रिलीजन. किसी धर्म पिता को मानो. फॉलो एनी रिलीजियस फादर. कोई भी धर्म ग्रंथ तुम पढ़ो मानो समझो. रीड बिलीव एंड अंडरस्टैंड एनी रिलीजियस स्क्रिप्चर. लेकिन हमको क्या करो? बट वॉट शुड यू डू फॉर अस? हमको तुम वोट दे दो सो हम गद्दी पर बैठ के तुम्हारे ऊपर राजा ही डंडा बजाए. गिव अस वोट्स सो दैट वी सिट ऑन द थ्रोन एंड रूल ऑन यू बीट द स्टिक ऑन यू. ऐसे ही ना? इट इज दिस वे इजंट इट? ऐसे ही उन्हें वोट चाहिए. यस इट इज दिस वे दे नीड वोट्स. तो बताया कि वो धर्म को नहीं मानते धर्म पिता को नहीं मानते. So it was said that they don't believe in religion. They don't believe in any religious father. और धर्म ग्रंथ को भी नहीं मानते. And they don't believe in any religious scripture either. इसलिए इस गवर्नमेंट में कोई ताकत है? This is why. Is there any power in this government? है? कोई कायदा कानून चलता है? Does any rule or law work? आज एक मिनिस्टर बैठेगा एक कानून बनाएगा. Today a minister will come to power and make a law. और कल दूसरा बैठ गया वो दूसरे उस कानून को तोड़ दिया नया कानून बना देता. एंड टुमारो समवन एल्स विल कम टू पावर ही ब्रेक्स दैट लॉ एंड मेक्स अ न्यू लॉ. रोज नए कानून बनते हैं रोज बिगड़ते. एवरी डे न्यू लॉज आर मेड एंड दे आर ब्रोकन एवरी डे. तो कानूनी जो व्यवस्था है वो कायम रहेगी? सो विल द लीगल मैनेजमेंट बी इंटैक्ट? कायम नहीं रहेगी. इट डजंट रिमेन इंटैक्ट एट ऑल. तो ये गवर्नमेंट जो है इससे पहले जो गवर्नमेंट थी ना क्रिश्चियंस की वहाँ कुछ कायदे कानून पक्के थे कि नहीं पक्के थे? सो द क्रिश्चियन गवर्नमेंट दैट वॉज बिफोर डिड दे हैव सम स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस और नॉट? कंट्रोल था या नहीं था?
Did they have control or not? चलो पुलिस का ही कंट्रोल था. All right, there was the control of the police. लेकिन जो गुंडे हैं, चोर डकैत हैं, इनके ऊपर कंट्रोल था या नहीं था? But was there control over the gangsters, thieves and dacoits or not? और आजकल दुनिया में? And in today's world? आज की दुनिया में तो इस गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट के अंदर ही जो कुर्सी में बैठे हुए हैं, वो ही चोरी चकारी रिश्वत की कितनी करते रहते हैं. In today's world, in this government, the government officials themselves steal and bribe so much. बैंक में काम कर रहे हैं. They work in a bank. और बैंक में ही ऐसा धंधा करते हैं कि आधा हमें दे देना तुम, आधा हम तुम्हें दे देंगे. And they do such things in the very bank, saying, "Give us half the money, and we will also give you half." और ये सारा पैसा बैंक का निकाल ले जाओ. Loot the entire money of the bank and take it with you. But हैं कि नहीं? Tell me, do they do that or not? गवर्नमेंट के अंदर कुर्सियों पर बैठे हुए तबके ही ऐसा कर रहे हैं. The government officials of different rank themselves are doing this. तो देखो, वो धर्म कर्म को न मानने के कारण ऐसा हो रहा. So look, it is happening because of not believing in religion and actions. एक धर्म को नहीं मानते. They don't believe in one religion. एक धर्म ग्रंथ को नहीं मानते. They don't believe in one religious scripture. और एक धर्म पिता को नहीं मानते, इसलिए उनमें जो राज्य चलाने की कोई ताकत नहीं रहती. And they don't believe in one religious father. This is why they have no power to rule the kingdom. जैसे वो शासन तो है ही नहीं शासकों का. Just as there isn't the rule of rulers at all. है किसकी गवर्नमेंट कहेंगे? Whose government will it be called? है किसकी कहेंगे? Whose government? हिजड़ों की गवर्नमेंट कहेंगे. It will be called the government of cowards. गवर्नमेंट का कोई कायदा कानून चलता ही नहीं, गुंडों के ऊपर तो बिल्कुल नहीं चलता. No rule and regulation works. It doesn't work on gangsters at all. क्या? हाँ. What? Student comments. Yes. तो आजकल तो दुनिया में लोग कहने लगे हैं. So nowadays people have started saying in the world. गुंड बड़े भगवान थे. आहा. Gangsters are greater than God. आहा. आज की दुनिया में गुंडे जो हैं, गुंडाशाही भगवान को भी नाकों चने चबाती है. In today's world, gangsters and criminalism harass even God. चबाती है कि नहीं? हाँ. Do they harass God or not? Student replies, yes. तो बताया. So it was said. और शास्त्रों में भी लिखा हुआ है. And it is also mentioned in the scriptures. चाहे वो भगवान शंकर के रूप में हो. Whether it is in the form of God Shankar. चाहे वो भगवान राम के रूप में हो, चाहे वो भगवान कृष्ण के रूप में हो. Whether it is in the form of God Ram or God Krishna. ऐसे दुनिया में आता है, पतित दुनिया में, पतित गवर्नमेंट के बीच में, रावण राज्य में आता है. He comes in such a world, sinful world with a sinful government, in the kingdom of Ravan. जहाँ कृष्ण भगवान को गांवड़े गांवड़े में छुप करके काम करना पड़ता है. Where God Krishna had to hide in villages and perform his task. करना पड़ता कि नहीं? हाँ, ऐसे शास्त्रों में. Did he have to do that or not? Student replies, yes. It is shown in the scriptures in this way. ऐसे ही शंकर. Similarly, Shankar. शंकर भगवान को क्या कहते हैं? What do we call God Shankar? अरे आज की गवर्नमेंट के शासन में वो भी भगवान गाए हुए हैं, शंकर भगवान. अरे, in the role of today's government, he has also been glorified as God, God Shankar. जो भस्मासुर है ना, है? जो अपना बुद्ध रूपी हाथ अपने ही ऊपर रखने में भस्म हो जाए, ऐसी ताकत वाले हैं. भस्मासुर, who have such power that they turn themselves into ashes when they keep their intellect like hand on themselves. भस्मासुर, a demon who received a boon from Shankar to reduce to ashes. Whoever he places his hand on, he ends up making Shankar himself his target. तो वो भगवान के ऊपर पहले हाथ रखना चाहते, पहले हम तेरे को भस्म करें. They want to keep their hand on God first, saying, first we will reduce you to ashes. वो भगवान भागे भागे फिरते हैं, और पीछे पीछे भस्मासुर भागे भागे.
God keeps running around and Bhasmasur keeps chasing him. तो देखो भगवान की भी बुरी हालत हो गई ना इस गवर्नमेंट में. So look, even God's condition has become bad under this government, hasn't it? कोई कायदा कानून चलता है? Does any rule and regulation work? है? किसको रिपोर्ट करें? Whom should he report? किसको बताएं? Whom should he tell? कि अरे इसको हमने ही वरदान दिया. अरे I myself gave him the boon. हमसे ही इसने दात मांगी और हमारे ऊपर ये अत्याचार करने के लिए तैयार हुआ पड़ा. He asked for a boon from me and he is ready to oppress me. कोई सुनने वाला नहीं. No one is going to listen. अच्छा वो तो कृष्ण भगवान और शंकर भगवान की बात. अच्छा that was about God Krishna and God Shankar. अब राम भगवान की बात लो. Now take the example of God Ram. राम भगवान भी ऐसे रावण राज्य की दुनिया में आते हैं जहाँ कोई कायदा कानून नहीं चलता. God Ram also comes in such a world of the kingdom of Ravan where no rule and regulation works. उनको विचारों को जंगलों में छुप छुप के रहना पड़ता है. The poor one has to stay hidden in forests. क्या? What? जंगल में रह करके लड़ाई लड़ेगी नहीं? Did he fight the battle while staying in the forest or not? हाँ लड़ी. He did. किसकी सेना ली? Whose army did he take? अरे उनको आदमी भी नहीं मिले. अरे he didn't even find human beings. मनुष्य मिले ही नहीं. He didn't find human beings at all. जो स्थिर बुद्धि होकर के मनन चिंतन मंथन कर सके. Who could stabilize their intellect, think and churn. बंदर जैसी बुद्धि अभी अभी यहाँ बुद्धि अभी भाग गई. Their intellect is like the monkeys whose intellect is here this moment and it ran away the next moment. कैसी बुद्धि? Yes. What kind of an intellect? चंचल बुद्धि. An inconstant intellect. कैसी? How is it? बंदरों जैसी. It is just like monkeys. तो दिखाते हैं उन्होंने कौन सी सेना ली. So it is shown which army did he take? बंदरों की सेना ली. हाँ और बंदर कहाँ रहते हैं? He took the army of monkeys. And where do monkeys reside? गांवों में ज्यादा रहते हैं कि जंगलों में ज्यादा रहते हैं? Do they reside more in villages or in forests? जंगलों में बंदर बहुत मिलते हैं. You find many monkeys in the forests. कांटों के जंगल में तो? In the jungle of thorns. क्या ये दुनिया क्या है? What? What is this world? कांटों के जंगल है ना? It is a jungle of thorns, isn't it? तो कांटों के जंगल में हाँ वो राम भगवान ने बंदरों की सेना ली. So, God Ram took the army of monkeys in the jungle of thorns. कोई मनन चिंतन मंथन करने वाले मनुष्यों ने उनका साथ दिया ही नहीं. No human being who thinks and churns supported him at all. तो देखो भगवान की भी इस गवर्नमेंट में कैसी दुर्गति होती. So look, how even God is degraded in this government. हाँ. Yes. क्यों? क्यों दुर्गति होती है? Why? Why is he degraded? क्योंकि भगवान इस सृष्टि पर आकर के जो ऊंचते ऊंच पार्ट बजाते हैं उस पार्ट को ये दुनिया नहीं पहचानती. इट इज बिकॉज दिस वर्ल्ड डजंट रिकॉग्नाइज द पार्ट द हाईएस्ट ऑफ द हाई पार्ट दैट गॉड प्लेस व्हेन ही कम्स इन दिस वर्ल्ड. अरे दुनिया तो दुनिया. अरे लेट अलोन द वर्ल्ड. जो सन्मुख बैठने वाले बंदर हैं वो भी नहीं पहचानते. इवन द मंकीज हु सिट फेस टू फेस डोंट रिकॉग्नाइज हिम. और न पहचानने के कारण एंड बिकॉज ऑफ नॉट रिकॉग्नाइजिंग हिम है और विरोधी है जो प्रभाव में आ जाते हैं. दे कम अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द ओपोनेंट्स. तो जो विरोधी रावण संप्रदाय के दूसरे धर्म के विदेशी धर्म वाले. सो द ओपोनेंट्स ऑफ द कम्युनिटी ऑफ रावण दोज हु बिलोंग टू अदर रिलीजन्स द फॉरेन रिलीजन्स. और विधर्मी चाहे भारतीय धर्म वाले हों चाहे विदेशी धर्म वाले हों. एंड द विधर्मीज वेदर दे बिलोंग टू द इंडियन रिलीजन्स और द फॉरेन रिलीजन्स. उनके प्रभाव में आ जाते हैं. दे कम अंडर देयर इन्फ्लुएंस. और प्रभाव में आकर के बस उन्होंने जैसा सुनाया. एंड आफ्टर कमिंग अंडर देयर इन्फ्लुएंस दैट्स इट व्हाट एवर दे नरेटेड. अरे वो तुम्हारा भगवान ऐसे करता है. अरे योर गॉड डज दैट. जैसे क्रिश्चियंस होते हैं ना. जस्ट लाइक द क्रिश्चियंस. राम भगवान की कृष्ण भगवान की शंकर भगवान की ग्लानी सुना सुना करके कन्वर्शन करते हैं कि नहीं. डू दे कन्वर्ट पीपल बाई डिफेमिंग गॉड राम गॉड कृष्ण एंड गॉड शंकर और नॉट.
हाँ, कितने भारतवासियों को कन्वर्ट कर दिया। यस, दे कन्वर्टेड सो मेनी भारतवासीज। तो ऐसे ही ये ब्राह्मणों की दुनिया में ये रिहर्सल होती है पहले परमात्मा प्रत्यक्षता बॉम्ब की। सिमिलरली द रिहर्सल ऑफ द बॉम्ब ऑफ द रेवलेशन ऑफ द सुप्रीम सोल टेक्स प्लेस फर्स्ट इन द ब्राह्मण वर्ल्ड। कैसी प्रत्यक्षता? व्हाट काइंड ऑफ रेवलेशन? दुनिया जो है आज की ऐसी बन गई कि ग्लानि की बातें बड़ी चाव से सुनती है। टुडेज वर्ल्ड हैज बिकम सच दैट डज इट लिसन टू द टॉपिक्स ऑफ डेफेमेशन विद अ लॉट ऑफ इंटरेस्ट। क्या किसी के गुण बखान किए जाए मनुष्यों के, तो उन बातों को ज्यादा सुनेगी। और डू दे लिसन टू द वर्च्यूज ऑफ अ पर्सन अ ह्यूमन बीइंग व्हेन दे आर मेंशनड? हाँ, ग्लानि की बातें बड़े प्यार से सुनते हैं। स्टूडेंट रिप्लाइज, यस, दे लिसन टू द टॉपिक्स ऑफ डेफेमेशन विद ग्रेट लव। कहीं बताया जाए कि भाई ब्राह्मण ये लोग कहते हैं ब्रह्मा की शैतान अपन को। एंड इफ इट इज सेड दैट दीज वंस हु कॉल देमसेल्व्स ब्राह्मिन्स द चिल्ड्रन ऑफ ब्रह्मा से कि हमको तो भगवान मिला है, वी हैव फाउंड गॉड, और फिर जब उनकी समझ में आता है एंड व्हेन इट कम्स टू देयर इंटेलेक्ट, अरे भगवान भी ऐसे काम करता है, अरे इवन गॉड परफॉर्म सच टास्क, इतना भी विचारी बनता है, ही बिकम्स सो अडल्ट्रस, अरे हमने तो सही सुना था, अरे व्हाट आई हर्ड वाज ट्रू, सुन सुन करके तो हम कन्वर्ट हुए क्रिश्चियन धर्म में, मुसलमान धर्म में। वी कन्वर्टेड टू द क्रिश्चियन रिलीजन और द मुस्लिम रिलीजन जस्ट बिकॉज ऑफ लिसनिंग। कि तुम्हारा जो कृष्ण भगवान है वो 16,000 रानियां रखता है। योर गॉड कृष्ण कीप 16,000 क्वींस। अरे सारा सुख खुद ही भोगेगा तो पब्लिक बिचारी क्या करेगी? अरे इफ ही अलोन एक्सपीरियंसेस ऑल द प्लेजर व्हाट विल द पुअर पब्लिक डू? यथा राजा तथा प्रजा। एज इज द किंग सो आर द सब्जेक्ट्स। और राजा के पास तो ताकत है। द किंग सर्टनली हैज पावर। लेकिन प्रजा के पास तो उतनी ताकत नहीं है, तो क्या करेगी? बट द सब्जेक्ट्स डोंट हैव दैट मच पावर, देन व्हाट विल दे डू? चोरी चकारी करेगी या नहीं करेगी? विल दे स्टील और नॉट? हाँ, चोरी से भी विचार करेगी। यस, दे विल बिकम अडल्ट्रस स्टेल्दिली। तो दुनिया में तो एकदम सत्यानाशी छा जाए। So there will be complete ruination in the world. अब इनका जो भगवान है उस भगवान के बारे में वो असलियत जानते नहीं है। Now they don't know the reality of their God. एक तरफ मंदिर बना बना करके शिव के वहाँ मंदिर में पूजा भी करते हैं। On one side they build the temples of Shiv and worship as well. किस बात की पूजा, कौन से कर्म की पूजा करते हैं? Worship what? Which action do they worship? वो मंदिर में जो शिवलिंग रखा हुआ है, द शिवलिंग दैट इज केप्ट इन द टेम्पल, वो कौन सा कर्म कर रहा है? वॉट एक्शन इज ही परफॉर्मिंग? और किसके साथ कर रहा है? एंड विथ होम इज ही परफॉर्मिंग इट? कर रहा है कि नहीं? इज ही परफॉर्मिंग एनी एक्शन और नॉट? स्टूडेंट रिप्लाइज, हाँ, क्या कर्म दिखाया? यस, विच एक्शन हैज बीन डिपिक्टेड? कि वो भगवान शिवलिंग के रूप में है। गॉड इज इन द फॉर्म ऑफ द शिवलिंग। उसके लिंग की ही पूजा होती है। His ling alone is worshipped. कान की पूजा नहीं होती। The ear isn't worshipped. नाक नहीं रखी हुई है, ना आँख रखी हुई है, ना टांग रखी हुई है। There isn't a nose, neither eyes nor legs. काहे की पूजा होती? What is worshipped? लिंग रखा हुआ है। The ling is placed. वो लिंग? That ling. है? हाँ, वो काम दिखाया जाता है। जो दुनिया जो है वो तो फिर भी शर्म आती है तो छुप छुप के करती है। Yes, when the world performs the task that is shown in the temple of Shiv, it still performs it stealthily because they feel shame. दुनिया को तो फिर भी शर्म आती है। The world still feels embarrassed. लेकिन ये तो? And what about this one? ये तो मंदिर बना के सारी दुनिया दर्शन करने आ रही है। And this one, temples are built, the entire world is coming to see him. और उसको हाँ ये दिखावा कर रहा है, क्या कर रहा है? And he is showing off. What is he doing? कि देखो मैं ये कर रहा हूँ। Look, this is what I'm doing. अरे अरे, और उसमें भी उस अर्घ्य में कोई एक नहीं पड़ा हुआ है। Even in that अर्घ्य, there isn't just the one अर्घ्य, the cup that holds the lingam. क्या? What? कि कोई एक
पार्वती की बात हो। इट इज इंट अबाउट जस्ट वन पार्वती। अरे हम बच्चों को तो बता ही दिया भगवान ने क्या। अरे गॉड हैज ऑलरेडी टोल्ड अस चिल्ड्रन। व्हाट? तुम सब पार्वतियाँ। ऑल ऑफ यू आर पार्वतीज। तुम सब सीताएं हो। ऑल ऑफ यू आर सीताज। हैं? क्या हो? तुम सब द्रौपदियाँ। व्हाट आर यू? ऑल ऑफ यू आर द्रौपदीज। कलयुग में इन द आयरन एज सतयुग में त्रोई द्रौपदियों को कोई नंगन करता है? कहाँ नंगन होती है? सर्टनली नो वन डिसरोब्स द्रौपदी इन द गोल्डन एज। वेयर आर दे डिसरोब्ड? इस कलयुग की बात है। इट इज अबाउट दिस आयरन एज। तो कलयुग में द्रौपदियाँ नंगन होती हैं। द्रौपदीज आर डिसरोब्ड इन द आयरन एज। सीताओं को रावण चुराए ले जाता है। रावण अबडक्ट्स सीता। और जो क्या बताया? एंड व्हाट वाज सेड? पार्वती। एंड पार्वती? तुम सब पार्वतियाँ। यस ऑल ऑफ यू आर पार्वतीज। माने पार लगाने वाली हो। इट मीन्स यू टेक द अदर्स अक्रॉस। क्या? व्हाट? किसको पार लगाने वाली? हुम डू यू टेक अक्रॉस? कोई न कोई को तो पार लगाने वाली सब हो। ऑल ऑफ यू सर्टनली टेक समवन और अनदर अक्रॉस। क्या? व्हाट? तुम सब कौन? यू। हु आर ऑल ऑफ यू? अरे बीज रूप आत्माओं में से बोला होगा या सभी के लिए बोला होगा? अरे विल इट बी सेट फॉर द सीड फॉर्म सोल्स और फॉर एवरीवन? बीज रूप आत्माओं के लिए बोला। इट इज सेट फॉर द सीड फॉर्म सोल्स। कि तुम सब तुम बीजों में सारी दुनिया समाई हुई। दैट ऑल ऑफ यू आर पार्वती। द होल वर्ल्ड इज मर्ज्ड इन यू सीड्स। नहीं समाई? इजंट इट मर्ज्ड? जब एक बीज में सारे सस्य वृक्ष के 500-700 करोड़ पत्ते समाये हुए हो सकते हैं। When all the 5 to 7 billion leaves of the tree-like world can be merged in one seed, तो दूसरे बीजों में थोड़े नंबर वार नहीं समय हुए हो सकते हैं? हाँ, हो सकते हैं। Can't some be merged in the other seeds number wise, meaning according to the capacity of the seed? Yes, they can. तो बताया? So it was said. Yes, तुम पार्वतियाँ पार लगाने वाली। That you Parvatis are the ones who take others across. तुम्हारे अंदर में जितने भी आत्माएं हैं, कंट्रोलिंग पावर में जन्म जन्मांतर संसर्ग संपर्क में आती हैं। ऑल द सोल्स दैट कम अंडर यू इन योर कंट्रोलिंग पावर, दोज हु कम इन योर कॉन्टेक्ट एंड कनेक्शन फॉर मेनी बर्थ्स, की पार लगाने वाली तुम पार्वती हैं। यू आर देयर पार्वती हु टेक्स देम अक्रॉस। नंबर वार हो कि अब्बल नंबर हो सब? आर यू नंबर वाइज और आर ऑल ऑफ यू द नंबर वन? हाँ, अब्बल नंबर को पार लगाती। स्टूडेंट रिप्लाइज, यस द नंबर वन टेक्स द नंबर वन अक्रॉस। जो सारी मनुष्य सृष्टि का बीज है, बाप है, उसको पार लगाने के निमित्त बनती है। शी बिकम्स इंस्ट्रूमेंट टू टेक द सीड द फादर ऑफ द होल ह्यूमन वर्ल्ड अक्रॉस। तो जैसे कि 500-700 करोड़ की अम्मा बन गई कि नहीं? सो इज इट एज इफ शी बिकेम द मदर ऑफ द 5 to 7 million ह्यूमन बींग्स और नॉट? नहीं। नो no. हाँ, बीज को पार लगाया सारी मनुष्य सृष्टि के बीज को, तो जैसे कि पूरे झाड़ को पार लगाया, बाकी सब नंबर वार। यस व्हेन शी टेक्स द सीड ऑफ द होल ह्यूमन वर्ल्ड अक्रॉस, इट इज एज इफ शी टेक्स द होल ट्री अक्रॉस एंड द रेस्ट आर नंबर वाइज। तो बताया? सो इट वॉज सेड कि वो जो पार्वती के साथ ऐसा कर्म मंदिर में बैठ करके कर रहा। That he is performing such and such action with Parvati in the temple. पार्वती को अम्मा के रूप में जो भगत लोग हैं वो मानते हैं। The devotees believe in Parvati in the form of the mother. और शंकर जी को बाप के रूप में। And शंकर जी in the form of the father. जैसे आज की दुनिया में होता है ना? क्या? Just like it happens in today's world. What? आज की दुनिया कलयुग की दुनिया है कि सतयुग की त्रेता युग द्वापर युग की दुनिया कुछ सुधरी हुई है? नहीं। Is today's world the Iron Age world or a reformed world like the golden, silver or copper age? No. बिगड़ी हुई दुनिया। It is a corrupt world. आज के जो बच्चे हैं ना, the children of today, वो माँ बाप हरकत करते रहते हैं, शैतानी हरकतें आपस में। The mother and father keep doing activities, demonic activities with each other. और बच्चे आंखें खोल बोल करके देखते रहते हैं, ये मम्मी पप्पा क्या कर रहे हैं। And the children open their eyes and keep watching what their mummy and daddy are doing. करते भी नहीं। Do they see it or not? देखते ही नहीं ऐसे बच्चे। Do the children see this or not? देखते हैं।
दे डू। और फिर वो जैसा माँ बाप करेंगे वैसे वो बच्चे भी करते हैं कि नहीं? करते हैं। एंड जस्ट लाइक द पेरेंट्स डू, डू द चिल्ड्रन डू द सेम और नॉट? दे डू। तो ऐसी जब दुनिया बन जाती है, सो व्हेन द वर्ल्ड बिकम्स सच के माँ बाप को माँ बाप के रूप में, दैट पेरेंट्स इन द फॉर्म ऑफ द मदर एंड द फादर, वो बच्चे हैं, सब बच्चा बुद्धि है, समझते ही नहीं। दे आर चिल्ड्रन, ऑल ऑफ देम हैव अ चाइल्ड लाइक इंटेलेक्ट, दे डोंट अंडरस्टैंड एट ऑल। क्या? वॉट? क्या ये माता पिता है? दीज आर द पेरेंट्स, ये हमारी जिंदगी के हैं, मालिक हैं। दे आर द मास्टर्स ऑफ आर लाइफ। अरे बच्चा पैदा होता है उसकी जिंदगी का मालिक माँ बाप होते हैं कि नहीं? अरे व्हेन अ चाइल्ड इज बॉर्न आर पेरेंट्स द मास्टर्स ऑफ हिज लाइफ और नॉट? नहीं। स्टूडेंट कमेंट्स, नो। अगर माँ बाप को ये पता चले, इफ पेरेंट्स कम टू नो, जैसे औरंगजेब और शाहजहां, लाइक औरंगजेब एंड शाहजहां, शाहजहां को ये पता चले कि ये मेरा बच्चा औरंगजेब मेरे को जेल में डाल देगा, हैड शाहजहां नोन दैट हिज सन औरंगजेब वुड पुट हिम इन प्रिजन, या जेल में पड़े पड़े सड़ते रहो, थिंकिंग रॉट इन जेल, तो वो चाहे तो उस बच्चे को अगर मालूम हो पहले से तो मार सकता है कि नहीं? हैड ही नोन दिस अर्लियर, कुड ही हैव किल्ड दैट चाइल्ड और नॉट? उसी समय मार सकता है। यस, ही कुड हैव किल्ड हिम एट दैट वेरी मोमेंट। तो बच्चे की जिंदगी का मालिक माँ बाप हुआ कि नहीं हुआ? सो आर पेरेंट्स द मास्टर्स ऑफ द चाइल्ड्स लाइफ और नॉट? हुआ। दे आर। तो बताया कि तुम बच्चे जो हो वो इस दुनिया में आकर के बंदर जैसे बेशरम बन पड़ते। सो इट वॉज सेड दैट योर चिल्ड्रन कम टू दिस वर्ल्ड एंड बिकम शेमलेस लाइक मंकीज। जैसे बंदरों की आज की दुनिया है ना, टूडेज वर्ल्ड इज ऑफ मंकीज इजंट इट? तो बंदरों की दुनिया में जैसे बेशर्मी होती है, सो जस्ट लाइक देयर इज शेमलेसनेस इन द मंकी वर्ल्ड। बंदर बंदरिया कहाँ पेड़ की टुंगस के ऊपर बैठ करके विकार भोगते हैं। द मेल मंकी एंड द फीमेल मंकी इंडल्ज इन वाइसेस ऑन टॉप ऑफ अ ट्री। भले उनके सब बाल बच्चे देखते रहे और सारी दुनिया मनुष्य मात्र देखते रहे, प्राणी मात्र देखते रहे, उन्हें कोई शर्म नहीं। Although all of their children and the entire world, all the human beings, all the creatures keep seeing them, they have no shame. ऐसे ही आज की दुनिया जो बनती जा रही है और बन गई। Similarly, the world today is becoming like that, and it has become that. तो इस दुनिया में समझते हैं कि ऐसे तो सभी पतित हैं। So they believe that all are sinful in this world. समझते हैं कि नहीं? Do they or not? सारी दुनिया पतित है, अंदर से समझते हैं। They believe from within that the entire world is sinful. लेकिन जब भगवान के बारे में सुनते हैं, But when they hear about God, कि ये तो भगवान का पार्ट बताते हैं और भगवान बताते हैं और भगवान ऐसे ऐसे कर्म करते हैं बंदरों जैसे, They say this is the part of God and God performs such and such actions like monkeys. बंदरों का भी बाप है कि नहीं? Is he the father of even the monkeys or not? भगवान जो है, जो इस सृष्टि का बाप है, मनुष्य सृष्टि का बाप है ना? God is the father of this world. He is the father of the human world, isn't he? तो मनुष्यों का भी बाप है, देवताओं का भी बाप है, राक्षसों का भी बाप है और प्राणी मात्र का भी बाप है कि नहीं? So, is he the father of the human beings, the deities, the demons as well as all the creatures or not? प्राणी में पशु पक्षी आ जाते हैं कि नहीं? आर एनिमल्स एंड बर्ड्स इंक्लूडेड इन क्रीचर्स और नॉट? आ जाते हैं। दे आर। कीड़े मकोड़े सब आ जाते हैं। ऑल द इंसेक्ट्स एंड स्पाइडर्स आर इंक्लूडेड इन इट। इसीलिए कह दिया है क्या? दिस इज व्हाई इट हैज बीन सेड। व्हाट? शास्त्र में लिख दिया मनुष्य आत्मा 84 लाख योनियों में जाती है। इट हैज बीन मेंशन्ड इन द स्क्रिप्चर्स दैट द ह्यूमन सोल इज बॉर्न इन 84 लाख स्पीशीज। क्या हर मनुष्य आत्मा 84 लाख योनियों का पार्ट बजा सकती है? सो कैन एवरी ह्यूमन सोल प्ले अ पार्ट ऑफ 84 लाख स्पीशीज? नहीं, वो तो एक आत्मा की बात है कि वो ऊंचते ऊंचे है क्या विष्णु देवता का भी पार्ट, वैकुंठवासी का भी, वैकुंठ के अधिपति का भी पार्ट बजाती है। नो, इट इज अबाउट जस्ट वन सोल हु प्लेस द हाईएस्ट ऑफ द हाई पार्ट ऑफ द डीटी विष्णु, द रेजिडेंट ऑफ वैकुंठ एज वेल एज द मास्टर ऑफ वैकुंठ।
और इस नीच दुनिया में एंड इन दिस डिग्रेडेड वर्ल्ड नीच ते नीच जो कीड़े मकोड़े हैं ना, देर आर द मोस्ट इन्फीरियर इंसेक्ट्स एंड स्पाइडर्स aren't there? बहुत दुखदाई होते हैं। दे गिव अ लॉट ऑफ सोरो। दुख देने के अलावा और उनका कोई दूसरा धंधा होता ही नहीं। दे हैव नो अदर बिजनेस एक्सेप्ट गिविंग सोरो। ये मक्खी मच्छर क्या करते हैं? What do these flies and mosquitoes do? सुख देते हैं या दुख ही देते हैं? Do they give happiness or do they give only sorrow? किसी को सुख देते हैं? Do they give happiness to anyone? मच्छर तो दुख देता ही है। Mosquitoes certainly give sorrow. तो बताया उनसे भी जास्ती। So it was said more than them. जो शरीर के अंदर बीमारी के कीटाणु पड़ते हैं। The germs of diseases that grow inside the body. पढ़ते हैं कि नहीं? Do they or not? हाँ, एक एक बूंद में मलेरिया के कितने कीटाणु होते हैं? How many germs of malaria are present in just one drop? हाँ, इन आँखों से दिखाई नहीं पड़ते। They can't be seen through these eyes. परंतु वो भी तो प्राणी है ना? But they are also creatures, aren't they? प्राणी है या नहीं? Are they creatures or not? वो सब प्राणी। They are all creatures. तो उनसे भी जास्ती नीच कर्म करने वाला वो मनुष्य सृष्टि का वो बाप है। इट इज द फादर ऑफ द ह्यूमन वर्ल्ड हु परफॉर्म्स लोअर एक्शंस देन इवन देम। है या नहीं है? इज ही और नॉट? कौन? हु? आत्माओं का बाप। इज इट द फादर ऑफ द सोल्स? या आत्माओं का बाप जिस मनुष्य सृष्टि के बाप में प्रवेश करता है वो बाप। Or the father of the human world in whom the father of the souls enters? Student replies, yes. जो मनुष्य सृष्टि का बाप है ना? The father of the human world. उस मनुष्य सृष्टि में तो मनुष्य के अंदर में इस दुनिया के सारे प्राणी पलते हैं। All the creatures are sustained under the human beings in this world. पलते हैं कि नहीं? Are they or not? Student replies, yes. तो बताया वो जो बीज रूप बाप है वो ऊंचते ऊंच और नीचते नीच पार्टधारी है। सो इट वॉज सेड दैट द सीड फॉर्म फादर इज द हाइएस्ट ऑफ द हाई एज वेल एज द लोएस्ट ऑफ द लो एक्टर। उसके ऊंचते ऊंच पार्ट को दुनिया नहीं समझती है। द वर्ल्ड डजंट अंडरस्टैंड हिज हाइएस्ट ऑफ द हाई पार्ट। कि वो जो काउंटलेस के साथ दुनिया समझती है 16,000 के साथ है, ऐसा ऐसा कर्म करता है। द वर्ल्ड थिंक्स दैट ही परफॉर्म्स सच एंड सच एक्शंस विद काउंटलेस मेडन्स एंड मदर्स विद द 16,000। तो बहुत उपतित है। सो ही इज वेरी इम्प्योर। अपन को तो समझते थे कि हम तो इतना पतित नहीं थे। दे थिंक फॉर देमसेल्व्स दैट दे वरंट दैट इम्प्योर। हम तो फिर भी लिमिटेड में थे। दे वर स्टिल विद इन लिमिट्स। तो जो ग्लानी फैलती है ना किन में? खास भारतवासी। सो द डेफिमेशन दैट स्प्रेड्स अमंग होम एस्पेशली अमंग द भारतवासी। तो वो बहुत हो हल्ला मचाते। कौन? इट इज दे हु क्रिएट अ बिग कमोशन। हु? कौन हो हल्ला मचाते? बाहर की दुनिया वाले। हु क्रिएट्स अ कमोशन? इज इट द पीपल ऑफ द आउटसाइड वर्ल्ड? यूरोप के जो विदेशी लोग हैं वो उस हो हल्ले से ज्यादा प्रभावित होते हैं। आर द फॉरेनर्स ऑफ यूरोप मोर इन्फ्लुएंस्ड बाय इट? या असलियत को वो पहले समझते हैं? और डू दे अंडरस्टैंड द रियलिटी फर्स्ट? कृष्ण की जो 16,000 रानियों की बात है उस बात की असलियत को जब भगवान बाप आकर के क्लियर करते हैं। व्हेन गॉड द फादर कम्स एंड क्लियर्स द रियलिटी ऑफ द कॉन्सेप्ट ऑफ 16,000 क्वींस ऑफ कृष्ण। तो पहले कौन समझता है? विदेशी समझते हैं कि भारतवासी समझते हैं? Who understands it first? Do the foreigners understand it or do the Bharatvasis understand it? Videshi samajhte. The foreigners understand it. Bharatvasi nahi samajhte hain. The Bharatvasis don't understand it. Aur Bharatvasi to kya aur hi vitandavad phailate. In fact, the Bharatvasis spread criticism all the more. Are humne jisko bhagwan samjha wo bhi aisa neech karam karne wala hai. Saying, अरे द वन होम वी कंसिडर टू बी गॉड ऑल्सो परफॉर्म्स सच लोली एक्शंस। सिर्फ ऐसे नहीं कि ब्राह्मणों की दुनिया में वो जो शूटिंग करने वाले बेसिक ब्राह्मण हैं, ब्रह्मा कुमार कुमारी नाम देते हैं, अपने बाप का नाम नहीं बताते हैं शर्म के मारे।
तो वो ही ऐसे समझने वाले हैं। इट इज इन दैट ओनली द बेसिक ब्राह्मिन्स थिंक दैट दोज हु परफॉर्म द शूटिंग इन द ब्राह्मिन वर्ल्ड हु कॉल देमसेल्व्स ब्रह्मा कुमार कुमारीज हु डोंट गिव द नेम ऑफ देयर फादर बिकॉज दे आर अशेम्ड ऑफ इट। नहीं, उनकी बात तो छोड़ दो, वो तो बच्चा बुद्धि है। नो, लीव देयर टॉपिक असाइड, दे हैव अ चाइल्ड लाइक इंटेलेक्ट। जैसे ब्रह्मा बाबा बच्चा बुद्धि था या सालिम बुद्धि था? जस्ट लाइक डिड ब्रह्मा बाबा हैव अ चाइल्ड लाइक इंटेलेक्ट और अ मैच्योर इंटेलेक्ट। उसके मुख से शिव बाप आकर के ज्ञान सुनाते हैं, गीता का ज्ञान, उसे गीता ज्ञान की गहराई को वो समझता था। द नॉलेज ऑफ द गीता दैट द फादर शिव नरेट्स थ्रू हिज माउथ आफ्टर कमिंग, डिड ही अंडरस्टैंड इट्स डेप्थ? नहीं समझता था। ही डिडंट। न समझने के कारण, बिकॉज ऑफ नॉट अंडरस्टैंडिंग इट, बच्चा बुद्धि हुआ तो उसके फॉलोअर्स सब कैसे हुए? As he had a childlike intellect, how are all his followers? बच्चा बुद्धि या सालिम बुद्धि? सगीर? नहीं, बच्चा बुद्धि। Do they have a childlike intellect or a mature intellect? Student replies, No, they had a childlike intellect. तो उनकी तो बात छोड़ दो। So leave their topic aside. लेकिन जो कहते हैं कि हम एडवांस ज्ञान लेते हैं। But those who say we take the advanced knowledge. भगवान के सन्मुख बैठ करके हम सन्मुख पार्ट बजाते हैं पढ़ाई पढ़ने का। वी सिट फेस टू फेस विद गॉड एंड प्ले द पार्ट ऑफ स्टडिंग फेस टू फेस। तो वो भी ग्लानी के चक्कर में फंस जाते हैं या नहीं फंस जाते? सो इवन देम आर दे कॉट इन द स्पाइरल ऑफ द डेफिमेशन और नॉट? हाँ। स्टूडेंट रिप्लाइज, यस। वो भी उस ग्लानी करने वाले जो कन्वर्टेड बीज रूप आत्माएं हैं, वो इतनी खतरनाक बनती हैं। द कन्वर्टेड सीड फॉर्म सोल्स हु डीफेम बिकम सो डेंजरस के जिस बाप को उन्होंने यज्ञ के आदि में अपने खून से लिख लिख करके दिया था। दैट द फादर टू होम दे गेव द लेटर ऑफ फेथ इन राइटिंग विद देयर ब्लड इन द बिगिनिंग ऑफ द यज्ञ। क्या? वॉट? कि यही हमारा बाप है, परम पिता। ही अलोन इज आवर फादर, द सुप्रीम फादर। और अभी अंत में गवर्नमेंट के स्टाम्प पेपर पर लिख लिख करके दिया है। एंड नाउ इन द एंड दे गेव इन राइटिंग ऑन द गवर्नमेंट स्टाम्प पेपर। या पहले पहले शुरुआत में सादा कागज पर भी लिख करके दिया है। और दे हैव ऑल्सो गिवन इट राइटिंग ऑन अ प्लेन पेपर इन द बिगिनिंग ऑफ द एडवांस पार्टी। हाँ, दिया है कि नहीं? स्टूडेंट कमेंट्स, यस, हैव दे और नॉट? और गवर्नमेंट के कोर्ट के सामने एफिडेविट भी लिखा, शपथ पत्र। एंड दे ऑल्सो रोट एन एफिडेविट द लेटर ऑफ ओथ इन फ्रंट ऑफ द गवर्नमेंट कोर्ट। नोटरी होता है वो भी कोर्ट है कि नहीं, गवर्नमेंट के द्वारा स्थापन किया हुआ? इज नोटरी ऑल्सो अ पार्ट ऑफ द कोर्ट सेट अप बाय द गवर्नमेंट और नॉट? कोर्ट है। इट इज। तो कोर्ट के सामने बैठ करके अंजाम किया कि ये हमारा भगवान बाप है। सो दे प्रोमिस्ड इन फ्रंट ऑफ द कोर्ट ही इज अवर गॉड द फादर। हमें भगवान बाप मिल गया। वी फाउंड गॉड द फादर। फिर क्या करते हैं? दोगले हैं कि नहीं? देन वॉट डू दे डू? आर दे डबल फेस्ड और नॉट? दोगले दे आर। एक बाप नहीं बनाते हैं। दे डोंट एक्सेप्ट जस्ट वन फादर। फिर क्या करते हैं? देन वॉट डू दे डू? यस, ढेर सारी विष्णु पार्टी निकलती है। मेनी विष्णु पार्टीज इमर्ज। और उन विष्णु पार्टी में बड़े बड़े भगवान बनकर के बैठ जाते हैं। एंड दे बिकम ग्रेट गॉड्स इन दोज विष्णु पार्टीज। और फिर क्या करते हैं? एंड वॉट डू दे डू देन? वो कन्वर्ट होने वाले जो बीज रूप हैं, जिनके ऊपर दूसरे दूसरे धर्मों का छिलका चढ़ा हुआ है। द सीड फॉर्म सोल्स हु कन्वर्ट हु हैव द हस्क ऑफ अदर रिलीजन्स ऑन देम। वो सब बीज रूप आत्माओं की बुद्धि को क्या करते हैं? वॉट डू दे डू टू द इंटेलेक्ट ऑफ ऑल दो सीड फॉर्म सोल्स? भ्रष्ट करते। दे पोल्यूट इट। क्या? वॉट? तो छिलका उतारते हैं कि छिलका और ही ज्यादा चढ़ जाता है। सो डू दे रिमूव द हस्क और आर दे कवर्ड बाय द हस्क ऑल द मोर? क्या होता है? वॉट हैपन्स? है वो विधर्मियों का छिलका और ही ज्यादा मजबूत हो जाता है। द हस्क ऑफ द विधर्मीज बिकम्स इवन स्ट्रॉन्गर। इतना बड़ा बड़ा ग्लानी का बॉम्ब, परमात्मा प्रत्यक्षता बॉम्ब फोड़ते। दे एक्सप्लोर सच बिग बॉम्ब ऑफ डेफिमेशन, द बॉम्ब ऑफ द रेवलेशन ऑफ द सुप्रीम सोल। अभी बताया ना?
Now it was just said, wasn't it? आज की दुनिया ऐसी बन गई है. Today's world has become such. किसी के गुण कम देखेगी. That it notices someone's virtues less. और कोई के अवगुण अवगुण जास्ती. And it notices the bad traits more. जैसे कोई सफेद कपड़े वाला ब्राह्मण हो ना. For example, there is a white dressed Brahmin. है? ब्राह्मण है. He is a Brahmin. लेकिन उसमें एक काला दाग सामने दिखाई पड़ता है. But if one black stain is visible on the front, तो सबकी नजर जो है उस काले दाग पर जाती है. Does everyone's attention go towards that black stain? कि सारा कपड़ा सफेद पहना हुआ उसके ऊपर जाएगी. Or does it go on the whole white dress he is wearing? दाग. They notice the stain. तो ऐसे ही है. It is the same here. ये सारी दुनिया की बात छोड़ो. Leave the whole world. है इस दुनिया की जो आधार मूर्त जड़ रूप आत्माएं ब्राह्मण आत्माएं हैं उनकी बात छोड़ो. Leave those who are the supporting souls, the root form souls, the Brahmin souls of this world. जो दूसरे दूसरे धर्मों की आधार मूर्त खड़ी हुई है उनकी बात छोड़ दो. Leave those who are standing as the supporting souls of other religions. और जो ऐसी आधार मूर्त आत्माएं हैं जो सड़ गई है जड़ है. And those who are such supporting souls whose roots have decayed. वो जड़ें ऊपर से, अरे वो जड़ें ऊपर से दिखाई भी नहीं पड़ती हैं. Those roots aren't even visible from above. हाँ. Student comments. Yes. उनकी गहराई में जाओ तो वो देखने में आएंगे. If you go in the depth, they will be visible. तो वो जड़ें जो भी हैं. So whoever those roots are. वो सब विधर्मियों से प्रभावित हो जाती हैं या नहीं हो जाती. Are all of them influenced by the Vidharmis or not? प्रभावित. They are. ब्राह्मणों की दुनिया में भी प्रभावित होती हैं जो कम कला के ब्राह्मण हैं. Those who are Brahmins with fewer celestial degrees in the Brahmin world are also influenced. और जो अपन को सूर्यवंशी बीज रूप आत्माएं कहते हैं. And those who call themselves the Suryavanshi seed form souls. वो भी इतने प्रभावित होते हैं. Are also influenced to such an extent. एक के बाद एक, एक के बाद एक सब टूटने लग पड़ते. That one after the other, everyone starts breaking. तो आधा विनाश तो होता है सृष्टि के आधे टाइम पर. So semi destruction happens when half the time of the world has passed. जब स्वर्ग की दुनिया पूरी होती है तो विनाश होता है. When the world of heaven ends, destruction takes place. तो शूटिंग होती है कि नहीं? So does the shooting happen or not? Yes. तो ऐसी शूटिंग तो 98 में हो चुकी बीज रूप आत्माओं में. सच शूटिंग हैपेंड अमंग द सीड फॉर्म सोल्स इन 98. अब कौन सी शूटिंग होनी है? नाउ विच शूटिंग हैज टू हैपन? अर्ध विनाश होगा या संपूर्ण विनाश? विल देयर बी सेमी डिस्ट्रक्शन और द कंप्लीट डिस्ट्रक्शन? हाँ संपूर्ण विनाश. स्टूडेंट रिप्लाइज यस देयर विल बी द कंप्लीट डिस्ट्रक्शन. और ये गवर्नमेंट कैसी है? एंड हाउ इज दिस गवर्नमेंट? गवर्नमेंट को तो जो पक्के प्रूफ हैं नहीं मिलते हैं. व्हेन द गवर्नमेंट डजंट फाइंड एनी सॉलिड प्रूफ. तो बस सुनी सुनाई बातों के आधार पर विश्वास कर लेते हैं. दे मीनिंग द ऑफिशियल्स बिलीव इन जस्ट हियरसे. वो विटनेस ने, वो गवाह ने विटनेस दे दी. दैट विटनेस टेस्टिफाइड. अच्छा एक की बात छोड़ो. अच्छा लीव दैट वन. दूसरे गवाह ने विटनेस दे दी. द सेकेंड विटनेस टेस्टिफाइड. फिर तीसरा निकला, चौथा निकला, पांचवा निकला. अरे ये तो सैकड़ों हजारों निकल पड़े जिन्होंने बताया कि हाँ हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ, वैसा वैसा हुआ. देन द थर्ड वन, द फोर्थ, द फिफ्थ वन केम अप. अरे हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल केम अप हु सेड दिस एंड दैट हैपेंड विद अस. हमारे साथ ये जोर जबरदस्ती हुई. वी वर फोर्स्ड एंड कंपेल्ड लाइक दिस. हमारे साथ बलात्कार हुआ. वी वर रेप्ड. तो बस दैट्स ऑल. गवर्नमेंट तो कानून के हिसाब से चलेगी ना. द गवर्नमेंट विल फंक्शन अकॉर्डिंग टू द लॉ वोंट इट. गवर्नमेंट तो कानून पकड़ लेती है. सो द गवर्नमेंट होल्ड्स ऑन टू द लॉ. हाँ. स्टूडेंट कमेंट्स यस. तो बताया. सो इट वॉज सेड कि गवर्नमेंट जो है वो तो अन्यायी गवर्नमेंट है. इज इट एन अनजस्ट गवर्नमेंट? के भगवान के स्थापन किए हुए शासक हैं, राजाएं हैं कुर्सी पे बैठे हुए. और आर दे द रूलर्स द किंग्स मेड बाय गॉड हु आर सिटिंग ऑन द सीट? भगवान ने उनको राजा बनाया या प्रजा ने राजा बनाया?
Was it God who made them the kings? Or was it the subjects who made them kings? किसने बनाया? Who made them that? भगवान ने राजा बनाया. ऐसे तो नहीं कहेंगे. It won't be said that God made them kings. प्रजा ने राजा बनाया ना. प्रजा में तो फर्स्ट क्लास प्रजा, सेकंड क्लास प्रजा, थर्ड क्लास, फोर्थ क्लास प्रजा भी होती. The subjects made them kings, didn't they? That is the first class, the second class, the third class, and even the fourth class subjects among the subject category. तो जो नीची क्लास की प्रजा होगी वो तो. So the subjects of the lower class. नीचाई कर्म करेगी ना. Will certainly perform lowly actions, won't they? अच्छे लोगों को चुनेगी. Will it elect good people? या बुरे लोगों को चुन करके बैठाएगी. Or will it elect bad people and seat them on the throne? जो नीची किस्म की प्रजा होती है. The subjects of the lowly kind. जैसे बाप आते हैं तो कहते हैं मैं चार प्रकार की वर्ण की रचना करता हूँ. Just like when the father comes, he says, I create four kinds of castes. उनमें प्रजा में ब्राह्मण भी होते हैं, हैं, क्षत्रिय भी होते हैं, वैश्य भी होते हैं. Among those subjects, there are the Brahmins, the Kshatriya, the Vaishya. और नीच कर्म करने वाले, चोरी, डकैती, लिच्छा, लफंगी करने वाले, बंगी भी होते हैं, चमार भी होते हैं. And even those who perform low actions, those who steal and rob, sweepers and cobblers, who loiter and are licentious, are part of them. और वो चोरी चकारी भी जब करने जाते हैं ना मिलकर के. And when they together go to steal and rob. तो किसकी पूजा करते हैं? Whom do they worship? महागौरी की पूजा करते हैं कि महाकाली की पूजा करते हैं? Do they worship महागौरी और महाकाली? किसकी पूजा करते हैं? Whom do they worship? हाँ. Student replies, yes. अरे जास्ती चंडालनी है ना? She is the biggest चंडालनी, isn't she? चंडालनी means a female who cremates the dead bodies. उसे की पूजा करते हैं. They worship her. चंडिका देवी उनका नाम दिया गया है. She has been given the name Chandika Devi, meaning goddess in the Hindu mythology who gives death to the demons. तो बताया. So it was said. कि इसे जो रावण राज्य की दुनिया में जो राज्य चल रहा है. In the rule that is in the kingdom of Ravan. इसमें जो प्रजातंत्र राज्य में जो नीच किस्म की प्रजा की संख्या ज्यादा होती है या ऊंचों की संख्या ज्यादा होती है. Is there more population of the lower category subjects or of the high class? अरे तुलसीदास ने तो 300-400 वर्ष पहले ही लिख दिया. अरे तुलसीदास रोड 300-400 years ago. भय वर्ण संकर सबे. भय वर्ण संकर सबे meaning everyone has become of mixed blood. भले ऊपर से कोई चुट्ट रखते हो और ये जनेऊ रखते हो लंबा चौड़ा. Although someone may have a top knot and a long and thick janeu. The sacred Brahmin thread. दिखाने के लिए है. It is to show off. लेकिन अंदर से वो भी समझते हैं कि हम बड़े बेबीचारी हैं. But they don't know from within, we are very adulterous. हैं हम बड़े शराबी, कबाबी और जाने क्या क्या लुच्चे लफंगे के कर्म करने वाले हैं. We are drunkards, non-vegetarians, and who knows what other loitering and licentious actions we do. अंदर से तो समझते हैं. They know this from within. लेकिन बाहर की दुनिया में बड़ा अपन को बड़ा पंडित विद्वान आचार्य और बड़ा सन्यासी समझ करके दिखाते. But they think and show themselves as great erudite men, scholars, teachers and sannyasis in the outside world. ऐसे होता है कि नहीं? Does it happen like this or not? बाप ने तो आकर के तुम बच्चों को बताई दिया. The father has certainly come and told you children. क्या? What? इस दुनिया में है सब भ्रष्टाचारी. All are भ्रष्टाचारी in this world. ब्राह्मण भी भ्रष्टाचारी, सन्यासी भी भ्रष्टाचारी. Brahmins are also भ्रष्टाचारी, sannyasis are also भ्रष्टाचारी. इसमें एक भी श्रेष्ठाचारी नहीं. Not even a single one is श्रेष्ठाचारी among them. और जो श्रेष्ठाचारी है. And the one who is श्रेष्ठाचारी. और श्रेष्ठ धर्म की स्थापना करने वाला है. The one who establishes the elevated religion. वो आकर के जो पार्ट बजाता है कर्म इंद्रियों से. द पार्ट दैट ही प्लेस थ्रू द कर्मेंद्रिया व्हेन ही कम्स. भ्रष्ट कर्म इंद्रियों से. थ्रू द करप्ट कर्मेंद्रिया. वो भ्रष्ट कर्म इंद्रियों के पार्ट को भी वो नहीं समझते. दे डोंट अंडरस्टैंड द पार्ट ऑफ द करप्ट कर्मेंद्रिया ईदर. कि वो मन बुद्धि से ऊपर आम रहता है.
that when he remains detached from the mind and intellect, तो उसके ऊपर पाप चढ़ेगा या नहीं चढ़ेगा? Will he accumulate sins or not? पाप ही नहीं चढ़ेगा. He will not accumulate any sin at all. इस बात की गहराई कोई नहीं समझते. No one understands the depth of this concept. न समझने के कारण, because of not understanding, भगवान के पार्ट को भी लुच्चा लफंगा है जार कर्म करने वाला समझ लेते. They consider the part of even God to be vicious, a licentious person, the one who performs adulterous actions. तो बताया, so it was said, कि ऐसी दुनिया जब बन जाती है, है तो क्या होता है? When the world becomes such, what happens? क्योंकि होने की दुनिया में समझाने वाला कोई है ही नहीं जिसको कोई समझाए. There is no one in their world who can explain to them. अरे भगवान की भी इतनी ग्लानी कर दी तो भगवान की बात कौन मानेगा सुनेगा? अरे when they defamed God so much, who will accept the words of God? Will anyone listen to him? कौन मानेगा? नहीं. Will anyone accept it? No. फिर भी नंबर वार तो इस दुनिया में होते हैं या नहीं? Still, are they number wise in this world or not? कि सब एक जैसे? Or is everyone the same? हाँ. Student replies, yes. तो एक दो आत्माएं इस सृष्टि रूपी रंगमंच पर ऐसी भी हैं, बीज रूप आत्माओं में भी, और उन जड़ के रूप में पार्ट बजाने वाली आधार मूर्त आत्माओं में भी दो आत्माएं विशेष ऐसी हैं. There are one or two of such souls on this stage like world among the seed form souls, and there are two of such special souls among those who play a part in the form of the roots, the supporting souls as well. कि जो जन्म जन्मांतर बुद्धियोग एक से लगाने वाली हैं. Who have their connection of the intellect with just the one birth after births? या अनेक से लगाने वाली है? Or do they have it with many? ऐसा भी पार्टधारी है. There is such an actor as well. तो बुद्धियोग के आधार पर रुद्रमाला में उसको कहा जाता है काशी नगरी. There is one among the Rudramala who has connection with the one on the basis of the intellect. She is called Kashi Nagari. क्या? What? काशी माने तेज. Kashya means luster. कौन सा तेज? The luster of what? देह का तेज, देह की कर्मेंद्रियों का तेज. Is it the luster of the body, the कर्मेंद्रिय of the body? के मन बुद्धि का तेज. Or the luster of the mind and intellect? मन बुद्धि की एकाग्रता का तेज. The luster of concentration of the mind and the intellect. और ऐसी भी हैं जो विजयमाला कही जाती है. And there is also such a soul who is said to belong to the rosary of victory. जो विकारों पर विजय प्राप्त करना प्रैक्टिकल में सिखाई देती है संगी साथियों. Who teaches her companions to gain victory over the vices in practice. तो बताया उनमें जो फर्स्ट क्लास है वो कौन सी? तुम्हें तो अच्छा मालूम होगा. So it was said, who is the first class soul among them to the student? You might know her well. हाँ. Student replies, yes. वो देह से भी पवित्र. She is pure through her body. तो मन बुद्धि रूपी आत्मा से भी पवित्र रहने का प्रैक्टिकल पार्ट बजाने. And she is the one who plays the practical part of remaining pure with her mind and intellect like soul as well. तो भगवान जिसको सारी दुनिया ने नीचे गिरा दिया है, नाक नीची कर दी. So God, whom the entire world brought down, disgraced. नीची कर दी ना? They did, didn't they? हाँ, नाक रगड़ा दी दुनिया में आकर ही दुनिया भ्रष्टाचारी दुनिया में. They harassed him after his coming to this corrupt world. तो वो निकलती है. It is then that she comes. और वो निकलती है तो वो फिर नाम बाला करती है. And when she comes, she glorifies his name. ऐसी ज्ञान गंगाएं फिर नंबर वार ढेर निकलती है. Then such numerous Ganges of knowledge come number wise. कहाँ? Where? North India में निकलती है, UP side में. Do they come from North India, from the UP side? UP, Uttar Pradesh, a state in India. या दक्षिण भारत में? Or from South India? North India में. North India. तो North India में यादगार में वो ज्ञान गंगा प्रसिद्ध है. The memory of the Ganges of knowledge is famous in North India. क्या कैसी गंगा? What kind of Ganges? ऐसी गंगा. It is such a Ganges. जिसे की देह रूपी मिट्टी को जो रेत होता है ना सेंड. Whose body in the form of mud, it,
Meaning the Ganges has sand, hasn't it? उसको पूरे शरीर पे अच्छी तरह थोप लो. Smear it nicely on your body. और एक लोटा बड़ा भर करके पानी डालो वो सारा फट से फट से. Then pour a big lota of water and all the mud will be washed away at once. Lota, a small round metal pot. ऐसी ज्ञान गंगा. They are such Ganges of knowledge. जिनकी ज्ञान की रोशनी इतनी तीखी होती है, है कि जो मैल माटी है वो टिक ही नहीं सकता. Whose light of knowledge is so sharp that mud and soil can't remain at all. Om Shanti. Om Shanti.